All the members on first class of GST refreshment course. Every year we are having this course, and today we are starting this course on online platform. I welcome all the members. Now I request our chairman CA Piyush Bansalji to kindly welcome all the members and also introduce our guest faculty, and we will right away start the session. Thank you, Shashiji. As a member of Jalandhar branch, I am feeling proud to start this GST course. This is our annual feature of our team. Last year also we had this similar course, and this year again we are having, due to lockdown this year, we are having it in online mode. Welcome all the participants from Jalandhar branch and also from other branches who have joined this course. Welcome you all to this webinar and a full 9-day course of Jalandhar branch. I am especially thankful to our very own, as he rightly named, though not rightly, as rightly pointed out by Manmohan Puri ji, permanent chairman, Ashwini Jindal ji, क्योंकि सारी फैकल्टीज को अरेंज करने के लिए और उनके साथ टाइम सेटअप करने के लिए इन्होंने बहुत एफर्ट किए. थैंक यू अश्विनी जिंदल जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने इतने एफर्ट किए और ब्रांच के लिए इतनी सपोर्ट की. आई वंस अगेन वेलकम ईच एंड एवरी मेंबर, स्पेशली वेलकम फास्ट एनआईआरसी चेयरमैन सीए विशाल गर्ग जी. हमारे 9 दिन के वेबिनार कोर्स में आज पहली दिन ओपनिंग बैट्समैन है हमारे कुणाल कपूर जी. कुणाल कपूर जी इज अ वेरी रिनाउंड चार्टर्ड अकाउंटेंट फ्रॉम जलंधर, मेरे और हम सबके बहुत अच्छे दोस्त हैं, एंड सभी मेंबर जानते हैं कि रूल्स रेगुलेशंस और सिस्टम्स के बड़े पक्के हैं, और जो बात करेंगे वो बिल्कुल लीगल बात करेंगे, ये हम सब मान के चले. आउट ऑफ लॉ तो कभी वो बात करते ही नहीं है, तो यहाँ पे तो क्लास में तो कोई ऐसी हम एक्सपेक्टेशन भी नहीं करते. लेट्स वेलकम अ वेरी हम्बल, वेरी लीगल एंड वेरी to the point, straightforward person and very polite also, Kunal Kapoor ji. Welcome you, sir, and over to you. Sir, am I audible? Yes, sir. So I am really thankful to the Jalandhar branch for giving me this opportunity to start this GST course. Last year also I was given 2 topics and I did it in the branch. So this time, yesterday, I was told that I have to do this 4 topics. So I am starting the topics right now without any formalities, because we are already 15 minutes late than the schedule and topics are actually lengthy. So I am straight away sharing my screen. So basically, the topics for today, which are scheduled by the branch, is supply, the concept of supply. These are basically series of sections. Section 7 is supply, then section 8 mixed supply, composite supply, then section 9 levy of charge, and then composition scheme section 10. So these are 4 basically. Am I audible? Yes, sir. Yes. So basically these are 4 section 7, 8, 9, 10, and then we will chat box mein message aaya ki if possible increase the volume, it is too low. Okay, now is it more than before or it is still less? Seems to be better. Okay, so basically we are going to start these 4 sections, and then we will do some rules of composition, and then we will go for registration and registration rules. So now, first of all, we are going to start with the section 7, that is supply. So supply is the basic and GST, wherever we talk taxability, we have to see that whether the transaction is covered under supply. So to understand the topic of supply, there are some basically definitions in section 2, which we must go through before starting section 7. So GST is goods and service tax. So what is goods? It is defined in section 252 of the GST Act, and it says, it is actually exhaustive definition. So it says goods means every kind of movable property
So every kind of movable property is goods other than these things, money and securities. So money and securities are not included. We will see the definition of money, what is money in GST and what is securities, but includes actionable claim. So actionable claim we will also see. Then growing crops are also included in the definition of goods, grass and things attached to or forming part of the land, which are agreed to be sweared before supply or contract of supply. So this is basically goods definition. Every kind of movable property, basically we take it in our mind like this. And then services. Services means anything other than goods. So if something is not goods, it is a service. So anything other than goods, other than money and other than securities. So here also money and securities are not services. Although when we do some transaction in money terms, like money changers, they do the work on commission basis. So those things are not outside the purview of services. So but includes activity relating to the use of money or its conversion by cash or any other mode from one form of currency or denomination to another form, and so on. Then we see the definition of actionable claim. Actionable claim basically is not defined in the GST law. So it takes us to the Transfer of Property Act 1882. So in that act, the definition is given for actionable claim. So actionable claim means a claim of any debt other than debt secured by mortgage of immovable property, or by hypothecation or pledge of immovable property, or any beneficial interest in movable property not in possession, either actual or constructive, to the claimant. So basically it is a kind of right to recover something. So that we keep in our mind, that this is actionable claim. Then there is a definition of consideration. So word consideration is used in the definition of supply. And consideration definition is also inclusive definition. So if we pay something, then only it is a supply. If consideration is not there, then supply may not be there. So we will see it. But basically this definition says whatever we paid in terms of money or otherwise, it is a consideration. And there is one exclusion, that subsidy received from central government or state government will not be forming part of the consideration. So this is the exception. Otherwise, whatever is being given to the by the buyer to the seller is a consideration in money or money terms, except subsidy. Sometimes it may happen that we give a deposit of money for, let's say, advance rent we have given, and then later on it is adjusted. So that kind of deposit which is adjustable later on is also a consideration, though it may not be a consideration, but it is a kind of, you know, adjustable security. So this consideration definition includes that. So moving further, then there is an interesting definition of family. So family means, it is a exhaustive definition, and again, the spouse and children of the person. So these are the immediate family members, and those members which are dependent on the said person. Who are they? Parents, grandparents, brothers, sisters. So spouse and children are by default family, but other members will be family if they are dependent on that person, like parents, grandparents, and etc. Then there is a definition of taxable person. Taxable person definition is also exhaustive definition. So for that we have to do registration also. But here we understand some depth of the definition, like it says taxable person means a person who is registered or liable to be registered under section 22. So for example, if a person is having turnover of 45 lakhs, and he does not get his registration in the GST, so he still is a taxable person for the purposes of act or its provisions, although he may not have actually registered himself, but the section says he is a taxable person. Then there is another important definition of related person, which we will have a hold in the schedules of supply. So it says basically related person definition is also given in section 15. So you will have another speaker on the valuation part who will go through you to the valuation provisions. There will be the provision of related person. So related person is defined in section 15. So I have taken definition of related person from there. So related person means, so related person shall be deemed to be, the following person shall be deemed to be related persons if
दीज एट persons. इसमें आप देखिए लास्ट इज द दे आर द मेंबर्स ऑफ सेम फैमिली एंड द फर्स्ट सेवन बेसिकली आर बिजनेस रिलेशंस लाइक नंबर वन सच अदर सच persons आर ऑफिसर्स और डायरेक्टर्स ऑफ अनदर्स बिजनेस such persons are legally recognized partners so partners are related persons officers are related person director is a related person and then employer and employee are also related person so although we will see that transaction may not be supply but they are related person then the controllers like who holds the control in the business 25% control voting power and so on so we will not go into the depth of the things we will just have a idea what is related person then the term person also includes legal persons like company and association of persons then persons who are associated in the business of another in that one is that one is the sole agent or sole concessionaire however described by of the other shall be deemed to be related so agent principals are also basically related person then there is another definition of registered person Registered person means a person who is registered under section 25. So 25 deals with registration provisions. So वहाँ जो registered person है वो ही registered person है but does not include having a unique identity number. So हम पढ़ेंगे आगे जाके कि unique identity number किसको issue होता है तो वो वाले लोग registered person नहीं है Then another definitions. Now we skip to the definition part and let's come to the main supply basically is defined in section 7 of the act and like in income tax we have a definition of income section 224 defining section of income whatever is written in section 224 is income and is taxable under the income tax act similarly the vast repercussions are there if something is supply in the gst act so in gst supply is defined as a inclusive definition Like whatever is written in this section is a supply, but it may so happen that government may notify that this thing is also a supply. Then you have to treat that thing also a supply. Or characteristics of any item which is left over here, basically tallying with this section, then that is also a supply. So let's begin the main topic supply. So supply includes A. So there are four basic limbs in subsection one. So First, subsection 1 is the main section of supply, which defines what is supply. So, supply includes all forms of supply of goods or services. So, goods ki supply bhi supply hai, services ki supply bhi supply hai. So, but isne abhi tak ye nahi bataya ki supply apne aap mein kya cheez hai. It says all forms of supply of goods or services or both. So, there it may so happen that there is a composite kind of agreement that works contract is there. So, that is also a supply. So where there is a combination of both, then it gives us the examples. What could be the examples of supply, such as? So these are just examples. These are not the exhaustive list. So like in this era of COVID, we are finding new ways of doing business and new way of doing interacting with people. So it may so happen that something new comes. So it says, जैसे कल ही हम वीडियो में देख रहे थे वो कह रहे थे Amazon वाले prepaid ले रहे हैं पैसा ले रहे हैं then लेटर ऑन उसको फिर यूज करवा रहे हैं सो दैट काइंड ऑफ थिंग मे ऑल्सो कम हियर सो सच एज सेल ट्रांसफर सो एनी काइंड ऑफ सेल इज अ सप्लाई सेल परचेज वी नो ट्रेडिंग देन ट्रांसफर वट एवर बीज ट्रांसफर्ड देन बार्टर एक्सचेंज लाइसेंस रेंटल लीज और डिस्पोजल मेड सो बेसिकली सेल से लेकर डिस्पोजल तक कुछ भी आप करते हैं चाहे गुड्स का करते हैं चाहे सर्विसेज का करते हैं वो एक सप्लाई का पार्ट है एंड देन इट सेज मेड और एग्रीड टू बी मेड सो एक्चुअल ट्रांजैक्शन आपने कर दी या एग्रीमेंट कर दिया कि इसको सप्लाई करेंगे दैट इज ए सप्लाई उसके बाद अब दो इंपॉर्टेंट इसमें लिम्ब आने लगे हैं पहला लिम्ब है टू बी मेड फॉर ए कंसिडरेशन बाय अ पर्सन सो देर शुड बी सम कंसिडरेशन ओनली देन वी कैन से दैट दैट सेल इज ए सप्लाई अदरवाइज दैट इज नॉट ए सप्लाई So if we do not charge anything for our services or goods and simply transfer the item without free of cost, so that means it says consideration has to be there. Or second thing, by a person in the course of furtherance of business. So there should be business also.
So transaction between a private parties not doing business, just helping each other by transfer of some items. Let's say in these case, COVID cases, we are some neighbor comes to you and gives some grains to the neighbor. That is also a transfer of item. But you people are not doing any business. So that means what is important is that there should be a business in that transfer, that barter, or that exchange. So we'll see later what are the basic iska aage jaakar kya iska decision factors aayenge, supply hai ya nahi hai. So main thing ye jo first section 1A keh raha aapko ki supply mein goods or services dono ya uska combination, pehli cheez. Dusri cheez examples deta aapko. Teesri cheez agreed or to be made further future ki bhi baat kar raha hai. Then जो important चीज है consideration होना चाहिए जरूरी है और furtherance of business के लिए जरूरी है. So this was basically subsection A. Then comes the another section B. जो subsection A था आप उसमें आप देख रहे हैं ध्यान से goods और services बहुत लिखा उन्होंने. अब B में देखते हैं क्या है और इसमें क्या change है A के अगर comparison में देखें तो. So B says import of services for a consideration. So पहले तो यहाँ पर बात कर रहा है import of सर्विसेस, गुड्स की बात ही नहीं कर रहा यहाँ पर. सो इम्पोर्ट ऑफ गुड्स नहीं आ रहे इस केस में, सिर्फ इम्पोर्ट ऑफ सर्विसेज ही आ रहा है. फॉर ए कंसिडरेशन, कंसिडरेशन की बात ऊपर भी की थी यहाँ भी कर रहे हैं, नो डिफरेंस सेम है. फिर ये कह रहा है ऊपर एक और बात की थी बिजनेस होना चाहिए, पर यहाँ ये कह रहा है वेदर और नॉट इन द कोर्स ऑफ फर्दरेंस ऑफ बिजनेस. सो इसका मतलब और इम्पोर्ट हम कर रहे हैं, कंसिडरेशन भी है बट बिजनेस पर्पज के लिए कर रहे हैं, रेजिडेंशियल पर्पज के लिए कर रहे हैं या पर्सनल पर्पज के लिए कर रहे हैं, सर्विस इंपोर्ट कर रहे हैं, आर्किटेक्ट से अपने घर का नक्शा बनवा रहे हैं, तो दैट पार्ट इज नॉट बेसिकली कवर्ड हेयर बिकॉज दैट पार्ट मे बी कवर्ड हेयर, सॉरी आई शुड से फर्दरेंस ऑफ बिजनेस होना जरूरी नहीं है. यहाँ पर यह बात लिखी है वेदर और नॉट इन द कोर्स ऑफ फर्दरेंस ऑफ बिजनेस. सो बिजनेस है नहीं है मैटर नहीं करता, इंपोर्ट ऑफ सर्विस कर रहे हैं बट जरूरी चीज क्या है फॉर ए कंसिडरेशन कर रहे हैं, फ्री नहीं कर रहे हैं यहाँ पर. तो आप जो सर्विस ले रहे हैं फ्री नहीं ले रहे हैं, कंसिडरेशन पे कर रहे हैं, बाहर का बंदा आपको सर्विस दे रहा है. सो आई एम जस्ट यू नो ऑक्यूपाइंग माय टेबल्स में बुक्स में रखता जा रहा हूँ, थोड़ा जैसे पंजाबी में कहते हैं खिलेरा डालते जा रहे हैं, अब उसको जाके बाद में लेटर ऑन हम कंपाइल करेंगे, इकट्ठा करेंगे. देन पार्ट सी सेज, अब यहाँ पर पार्ट ए और बी मेन पार्ट है, पार्ट सी हमें शेड्यूल्स में ले जाता है. देर आर थ्री शेड्यूल्स विद दिस डेफिनेशन which further elaborates the definition of supply. So C says the activity specified in schedule 1 made or agreed to be made without a consideration. So subsection A keh raha tha consideration hona zaruri hai aur ye exception aage us cheez ki agar consideration nahi hai aur activity schedule 1 mein likhi hui hai then itself it is a supply. Then D part, activities to be treated as supply of goods or services as referred in schedule 2. Schedule 2 ye kehta hai ki kaun si activity supply to hai पर गुड्स की सप्लाई या सर्विसेज की सप्लाई है वो देखने के लिए शेड्यूल 2 देखिए आप. देन 1A सेज वेयर सर्टेन एक्टिविटीज और ट्रांजैक्शन कॉन्स्टिट्यूट अ सप्लाई इन अकॉर्डेंस विद प्रोविजंस ऑफ सबसेक्शन 1 दे शैल बी ट्रीटेड आइदर एज सप्लाई ऑफ गुड्स और सप्लाई ऑफ सर्विसेज रेफर्ड इन शेड्यूल 2. वही बात कह रहा है ये 1A भी फर्दर. अब सबसेक्शन 2 क्या कह रहा है यहाँ पर, सबसेक्शन 2 कह रहा है 1 में आपने कहा बिजनेस हो, कंसिडरेशन हो, इम्पोर्ट ऑफ सर्विसेज हो, तो ये कहता है ठीक है आपने 1 में बहुत कुछ सप्लाई में ऐड कर दिया, इंक्लूड कर लिया, सब कुछ इंक्लूड कर लिया, लेकिन कुछ ऐसी सर्विसेज भी हैं जिसको हम टैक्स नहीं लगाना चाहते हैं, तो उसके लिए हमने शेड्यूल 3 बनाया. सो वी विल सी द शेड्यूल 3. उसके अलावा गवर्नमेंट कुछ ऐसी पब्लिक एक्टिविटीज़ हैं या गवर्नमेंट जो वेलफेयर एक्टिविटीज़ हैं उसको वो इसमें नहीं लाना चाहते, तो उसके लिए गवर्नमेंट ने अपने पास पावर भी इस सेक्शन में रख ली है, जिसमें गवर्नमेंट या उसकी जो GST काउंसिल है वो रिकमेंड कर देगी गवर्नमेंट को कि इस चीज पे इसको सप्लाई ट्रीट ही ना करो, चाहे ये एक्टिविटी है लेकिन सप्लाई ना ट्रीट करो, तो उसके लिए गवर्नमेंट ने पावर भी इसमें रख ली अपने पास. उसके बाद फर्दर है गवर्नमेंट ये भी डिसाइड कर सकती है कि ये सप्लाई ऑफ गुड्स है और सप्लाई ऑफ सर्विस नहीं है. यहाँ पर डाउट हो सकता है कि ये सप्लाई ऑफ गुड्स भी हो सकता है, सर्विसेज भी हो सकता है, तो गवर्नमेंट डिसाइडिंग आपको डिसीजन दे सकती है, वो भी पावर इन्होंने यहाँ पर काउंसिल को दे दी है. So supply of services or not as a supply of goods. So ये basically section 7 था हमारा जो supply के लिए आपको basic law बताता है. और उसके बाद एक section में लिखा था कि ये वाली item consideration के बगैर भी कर दो तो supply मानी जाएगी, क्योंकि main section कहता है कि that there should be consideration and furtherance of business.
अब मान लो कंसिडरेशन नहीं है, हम फ्री आइटम दे रहे हैं किसी को, अपने एम्प्लॉई को फ्री कोई आइटम गिफ्ट दे रहे हैं, या अपने रिलेटिव को हम हमारी शॉप में है उसको हमने आइटम फ्री दे दी, स्टेशनरी फ्री दे दी, सो दैट काइंड ऑफ ट्रांजेक्शन वो कहते हैं कि सप्लाई हो सकता है अगर वो इस शेड्यूल में लिखा हुआ है. इस शेड्यूल में चार आइटम्स है मेनली, 1, 2, 3, 4. तो लेट सी कि कौन सी आइटम जो कंसिडरेशन नहीं भी है तो फिर भी सप्लाई है. तो सेक्शन 7 की एक्सेप्शन है बेसिकली ये. सो अगर हमें कोई हमारा क्लाइंट आके पूछता है कि ये आइटम सप्लाई है तो नहीं या नहीं है, तो सेक्शन 7 काफी नहीं है उसके लिए. वी हैव टू सी द शेड्यूल्स आल्सो. तो शेड्यूल 1 इज वेरी इंपॉर्टेंट. तो शेड्यूल 1 सेज, फर्स्ट है, आमतौर पर हम देखते हैं कि लोग क्या करते हैं, अपना जीएसटी नंबर लेते हैं, या वैट नंबर में देखते थे, हम वैट नंबर लेते थे, काम करते थे, बिल काट देते थे, बाद में फर्म बंद कर देते थे, और उनके पास आईटीसी होता था, उसको वो ऐसे इधर उधर यूज करके फायदा लेके दे कीप अवे फ्रॉम द सिस्टम एंड कंप्लायंस. अब उसको इन्होंने यहाँ पर प्लग इन करने की कोशिश की है. तो पहला पॉइंट है परमानेंट ट्रांसफर और डिस्पोजल ऑफ बिजनेस एसेट्स. सो परमानेंट ट्रांसफर और डिस्पोजल ऑफ बिजनेस एसेट्स वेयर इनपुट टैक्स हैज बीन अवेल्ड ऑन सच एसेट्स. नाउ इसमें हमारा बिजनेस एसेट एक आइटम है, मान लो उसके ऊपर हमने इनपुट लिया, फर्नीचर हमने खरीदा, चेयर्स खरीदी हैं, अब हमने बिजनेस एसेट्स को बेच दिया है. बिजनेस बंद नहीं किया यहाँ पर, बिजनेस का एसेट सिर्फ बेचा है यहाँ पर, परमानेंट ट्रांसफर ऑफ बिजनेस एसेट्स. तो ये बिजनेस बंद करने पे भी बेच सकते हैं, चलते बिजनेस में भी हम बेच सकते हैं ये एसेट्स. फिक्स एसेट नॉर्मली लोग फर्नीचर पे जीएसटी वैट नहीं पे करते थे, हमारा जब वैट में केस लगता था फिर वो निकालते थे, ये अपने अपने आइटम बेच लिए है, मशीनरी सेल की है तो इस पर आप टैक्स दीजिए, तो वो नॉर्मली हमें उस टाइम पर ये कैच आउट करते थे. तो अब लॉ में इन्होंने क्लियर कट कह दिया कि कोई भी बिजनेस एसेट आप बेचते हो तो बिजनेस एसेट स्टॉक एंड ट्रेड भी हो सकता है, बिजनेस एसेट कैपिटल एसेट्स भी हो सकते हैं जिसपे आपने इनपुट टैक्स क्रेडिट लिया है. तो अगर आपने वो बेचा है तो उसका आपको जीएसटी देना पड़ेगा, चाहे आपने किसी को फ्री में दे दिया. ये भी हो सकता है, मेरे पास चेयर्स पड़ी थी तो मैं उसको क्या करता हूँ कि कोई चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन है, या मेरे कंप्यूटर्स हैं, मेरी कॉन्फ़िगरेशन पुअर हो गई है, लो हो गई है, तो मैंने उसको कंप्यूटर्स को किसी ऑर्गेनाइजेशन को दे दिया जिसको लो कॉन्फ़िगरेशन एडजस्टेबल है, और बीइंग ए चैरिटेबल तो मैंने उसका कोई पैसा चार्ज नहीं किया. अब दैट इज आल्सो ए सप्लाई. तो उसकी वैल्यू कैसे निकालनी वो वैल्यूएशन के चैप्टर में देख लेंगे, लेकिन बेसिकली वो सप्लाई है, वो एग्जम्प्ट नहीं है. देन इज सेकंड, सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज और बोथ बिटवीन रिलेटेड पर्संस. अब यहाँ पर रिलेटेड पर्सन की बात आ गई, रिलेटेड पर्सन को कुछ भी सप्लाई करते हैं, ऊपर हेडिंग क्या है, विदाउट कंसिडरेशन. सो विदाउट कंसिडरेशन हम चल रहे हैं, रिलेटेड पर्सन को कुछ देने जा रहे हैं, और बिटवीन डिस्टिंक्ट पर्सन एज स्पेसिफाइड इन सेक्शन 25. तो ये सेक्शन 25 बार बार रिपीट हो रहा है, रजिस्ट्रेशन का चैप्टर है, उसमें ये एक सेक्शन में डिस्टिंक्ट पर्सन को डिफाइन किया गया है, उसको रेफर कर रहा है. सो ये कह रहा है कि रिलेटेड पर्सन को आपने फ्री में माल दे दिया विदाउट कंसिडरेशन व्हेन मेड इन द कोर्स ऑफ फर्दरेंस ऑफ बिजनेस. लेकिन इसने यहाँ एक बात कह दी है कि बिजनेस में ही देना आपने, अगर बिजनेस के विदाउट दे रहे रिलेटेड पर्सन को तो वो चीज जो है वो सप्लाई शायद नहीं मानी जाएगी, क्योंकि यहाँ पर इन्होंने क्लॉज ऐड कर दिया व्हेन मेड इन द फर्दरेंस ऑफ बिजनेस. तो नॉर्मली हमें पूछा जाता था कि हम अपने मदर की रिटर्न भर देते हैं इनकम टैक्स की तो उस पर क्या जीएसटी लगेगा, तो वो मदर मेरी रिलेटेड पर्सन है, मदर इज बेसिकली फैमिली मेंबर, तो क्या वो चीज ट्रांजैक्शन कवर्ड है. तो लेट्स सी अगेन, सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज और बोथ बिटवीन रिलेटेड पर्सन और बिटवीन डिस्टिंक्ट पर्सन. तो रिलेटेड पर्सन मैंने ऊपर आपको पढ़ाया था कि वो जो बिजनेस एसोसिएट्स थे सारे इकट्ठे, या कंट्रोलिंग वाले लोग थे, होल्डिंग सब्सिडरी थी, प्लस फैमिली मेंबर्स थे सेम, या एजेंट का था, तो वो सारे रिलेटेड पर्सन है. रिलेटेड पर्सन को हम कोई भी आइटम ऐसे देते हैं जो फर्दरेंस ऑफ बिजनेस में जा रही है, देन इट इज टैक्सेबल एंड दैट इज सप्लाई बेसिकली. उसके बाद आ गया डिस्टिंक्ट पर्सन. डिस्टिंक्ट पर्सन हमने सेक्शन 25 में जाके देखना था, पर उसका रेफरेंस आ गया, तो लेट्स स्टडी दैट ऑल्सो हेयर. डिस्टिंक्ट पर्सन होता है कि सेम पर्सन है, उसके सेम पर्सन है मीन्स पैन नंबर सेम है, उसके दो बिजनेस हैं या तीन बिजनेस है, उसने अलग अलग रजिस्ट्रेशन करवा रखी है, मे बी इन द सेम स्टेट, मे बी इन द डिफरेंट स्टेट. जैसे ब्रांच है पंजाब नेशनल बैंक का हेड ऑफिस लेट्स से दिल्ली में है, तो उसकी ब्रांचेस पंजाब में भी हैं, तो पंजाब वाला भी पैन नंबर सेम है, दिल्ली वाला पैन नंबर भी सेम है, पर स्टेट्स डिफरेंट होने के करके दोनों ने अलग अलग रजिस्ट्रेशन करवा रखी है स्टेट वाइज, तो दे आर डिस्टिंक्ट पर्सन. अब पंजाब नेशनल बैंक हेड ऑफिस अगर ब्रांच को कोई सर्विस देता है या कोई उसको सप्लाई ऑफ गुड्स करता है फ्री ऑफ कॉस्ट विदाउट कंसिडरेशन, तो दैट इज ए सप्लाई. ये कहने की कोशिश है यहाँ पर कि डिस्टिंक्ट पर्सन है, जैसे फॉरेन ब्रांच है, फॉरेन ब्रांच ने इंडियन ब्रांच को कोई आइटम सप्लाई की है फ्री, या टेक्नोलॉजी को नो हाउ सप्लाई की है,
तो उसकी वैल्यूएशन आप सेक्शन 15 में जाके देख सकते हैं, वहां पर उसको वैल्यू कैसे करना है, क्योंकि एक्चुअल ट्रांजेक्शन प्राइस तो नहीं होगी इस केस में भी, तो यहाँ कम वैल्यू की होगी, यहाँ वो फेयर नहीं होगी, बट बेसिक थिंग हम बात कर रहे हैं कि क्या वो सप्लाई है, द आंसर इज यस, मे बी कोई कंसिडरेशन फ्लो नहीं हो रही है। इसके बाद इसकी एक प्रोविजो है, अब इसमें जो हमने कहा कि रिलेटेड पर्सन को कुछ भी देते हैं वो टैक्सेबल हो गया, तो उसमें अगर हम अपने एम्प्लाई को कोई गिफ्ट देते हैं, एम्प्लाई इज अ रिलेटेड पर्सन, एम्प्लाई की कोई सर्विसेज अच्छी है तो हमने उसको गिफ्ट कर दिया या उसको कोई बर्थडे गिफ्ट कर दिया, तो उसको इन्होंने यहाँ पर एक्सक्लूड करने की कोशिश की है। सो दैट गिफ्ट नॉट एक्सीडिंग ₹50,000 इन ए फाइनेंशियल ईयर, सो गिफ्ट की बात की है, टू द बाय एन एम्प्लॉयर टू एन एम्प्लॉई शैल नॉट बी ट्रीटेड एज सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज और बोथ। जैसे हमारा होटल है, हम एम्प्लॉई को वहाँ रूम सर्विस फ्री दे दिया, रूम कमरा रहने के लिए दे दिया, सर्विस भी कवर हो गई, सो रेस्टोरेंट में खाना दे दिया फ्री, वो बेसिकली गिफ्ट नहीं आता, हम गिफ्ट की बात कर रहे हैं बेसिकली, उसकी मैरिज ही उसको एक रूम दे दिया, गिफ्ट दे दिया उसके फैमिली मेम्बर्स को, तो इस तरह की सर्विसेज जो फ्री दे रहे हैं अपने एम्प्लॉइज को, चाहे वो गुड्स हैं चाहे वो सर्विसेज हैं, बट मैक्सिमम वैल्यू उसमें कैप फिक्स कर दिया 50,000 इन ए ईयर। सो गिफ्ट बेसिकली डिफाइंड नहीं है GST एक्ट में, बट नॉर्मल पार्लेंस में है कि जहाँ हमारी कोई ऑब्लिगेशन नहीं है उसको देना, पर हम उसको दे रहे हैं, तो उस तरह की कोई हम ट्रांसफर करते हैं बाय वे ऑफ गिफ्ट, दैट इज एक्सक्लूडेड फ्रॉम द सप्लाई ऑल दो इट इज मेड विदाउट कंसिडरेशन एंड टू ए रिलेटेड पर्सन। सो लेकिन लिमिट रख दी है 50,000 इन ए ईयर फाइनेंशियल ईयर, तो डायरेक्टर को कोई गिफ्ट किया कंपनी ने, सो दैट इज नॉट ए सप्लाई अप टू ए लिमिट ऑफ 50,000, बिकॉज इट इज ए इफ डायरेक्टर इज एम्प्लाई देन इट इज ए एग्जेम्प्ट सप्लाई। Then section, then point number 3 of this schedule. अब ये heading बात कर रहा है supply of goods. Supply of goods, अब यहाँ पर एक नया concept लेके आ रहे हैं, principal और agent का concept लेके आए इस section में. So एक principal है एक agent है, तो किस तरह का relation आमतौर पर हम सोच सकते हैं principal relation का हो सकता है agent का, तो एक तो हो सकता है कि principal के लिए agent सिर्फ order book करता है और सारी supply principal सीधी दे रहा है अपने level पर। दूसरा ये हो सकता है कि प्रिंसिपल स्टॉक ट्रांसफर कर रहा है एजेंट को और एजेंट खुद बिलिंग कर रहा है उस चीज़ की, सो इस तरह की सिचुएशन हो सकती है। अब जब प्रिंसिपल एजेंट को माल बेचेगा तो उससे पैसे तो लेगा नहीं, पैसे तो वो जब कस्टमर को बेचेगा तब आएंगे उसके पास। अब ये भी हो सकता है प्रिंसिपल और एजेंट जो हैं वो अलग अलग एंटिटीज हैं, डिस्टिंक्ट पर्सन भी आ गए, सो कई चीज़ें इसमें पैरेलल चल रही हैं। सो लेट्स नाउ रीड दिस सेक्शन। सप्लाई ऑफ गुड्स ए by a principal to his agent where the agent undertakes to supply such goods on behalf of the principal. So goods ki baat ho rahi hai yahan, services ki baat nahi ho rahi, pehli baat to ye heading hai supply of goods. So supply of goods by a principal to his agent where the agent undertakes to supply such goods on behalf of principal. So principal ke behalf pe wo item bechega, jaise ek Delhi mein head office hai usne apne Punjab mein agent bana diya, ya even Jalandhar mein ek head wholesaler hai usne apne agent bana rakhe hain, to usne usko maal supply kiya without consideration, to jo dono mein transaction mani jayegi that will be supply chahe without consideration hai. Then by an agent to his principal, to ye reverse case aa gaya, ab maan lo kuch samaan nahi bika ya purchase karke usne maal becha hai principals ko wapas transfer kiya hai, so vice versa दोनों तरफ ही अगर बात करें तो इट इज ए सप्लाई ऑफ गुड्स एंड इट इज ए सप्लाई। देन फोर्थ इज इंपोर्ट ऑफ सर्विसेज। एक हमने पहले भी पढ़ा था सबसेक्शन बी में, ऊपर 1B में, इंपोर्ट ऑफ सर्विसेज फॉर ए कंसिडरेशन, वहाँ कंसिडरेशन जरूरी थी लेकिन बिजनेस होना जरूरी नहीं था। अब ये देखते हैं शेड्यूल 1 में कौन सी एडिशनल बात कहने जा रहा है, इंपोर्ट ऑफ सर्विसेज बाय अ टैक्सेबल पर्सन From a related person, so यहाँ पर एक बात कर रहा है टैक्सेबल पर्सन की, इम्पोर्ट ऑफ सर्विसेज बाय टैक्सेबल पर्सन। टैक्सेबल पर्सन हम पहले पढ़ चुके हैं, वो पर्सन है जो जिसकी टर्नओवर थ्रेशहोल्ड से ज़्यादा है या फिर वो रिवर्स चार्ज ले रहा है, तो उसमें वो कंपल्सरी रजिस्ट्रेशन उसकी ज़रूरी है, तो दोनों ही कवर्ड है। टैक्सेबल पर्सन प्लस द पर्सन कुड बी यू नो थ्रेशहोल्ड टर्नओवर ज़्यादा है लेकिन उसने रजिस्ट्रेशन नहीं करवाई है, सो वो भी कवर्ड है यहाँ पर अगेन। तो इम्पोर्ट ऑफ सर्विसेज बाय टैक्सेबल persons फ्रॉम ए रिलेटेड पर्सन, सो रिलेटेड पर्सन फिर वही जो हमने ऊपर स्टडी किया है कि वो 7 लोग प्लस जो फैमिली मेम्बर्स हैं या एजेंट हैं, और एनी ऑफ हिज अदर एस्टेब्लिशमेंट आउटसाइड इंडिया इन द फर्दरेंस ऑफ बिजनेस। तो यहाँ भी, यहाँ लेकिन बिजनेस फर्दरेंस बात की गई है, इम्पोर्ट ऑफ सर्विसेज बाय टैक्सेबल पर्सन
from a related person or from any of his other establishment outside India in the course of furtherance of business. So यहाँ पर जो बात की गई related person की बात की गई है, उसे taxable services ले रहा है, services ले रहा है taxable person. तो यहाँ हम recipient angle से बात कर रहे हैं, क्योंकि जो import कर रहे हैं services का, उसमें जो हमें export कर रहा है बाहर से, वो register नहीं होगा बंदा जो बाहर बैठा है. तो हम importer बैठे इंडिया में, हम यहाँ पर उसको receive कर रहे हैं, service recipient as a recipient है. तो टैक्स हमसे गवर्नमेंट लेने की कोशिश कर रही है, उसका सप्लाई हमारे हाथों में बनाने की कोशिश कर रही है. तो इसमें लेकिन जो मेन थिंग है वो है, एक टैक्सेबल पर्सन होना चाहिए जो बंदा जो रिसीवर है. अगर बंदा टैक्सेबल नहीं है तो ये पॉइंट हिट नहीं होता यहाँ पर. और दूसरा, फ्रॉम ए रिलेटेड पर्सन है तो रिलेटेड पर्सन होना भी जरूरी है, और फ्रॉम एनी अदर एस्टेब्लिशमेंट आउटसाइड इंडिया. तो इसमें ब्रांच ऑफिस भी कवर कर दी हमने, रिलेटेड पर्सन भी, और जो हमारी फॉरन ब्रांच है या फॉरन हेड ऑफिस है उससे हमें कुछ सामान या सर्विसेज आ रही हैं विदाउट कंसिडरेशन. तो ये सारी चीज़ें यहाँ इन्होंने कवर कर दी है इम्पोर्ट ऑफ सर्विसेज में. टैक्सेबल पर्सन है, रिलेटेड पर्सन है, और एस्टेब्लिशमेंट आउटसाइड इंडिया है, तो इन द कोर्स ऑफ फर्दरेंस ऑफ बिजनेस. तो लेकिन जरूरी जो चीज़ है वो बिजनेस होना चाहिए. अगर यहाँ पर आपका प्राइवेट यूज़ के लिए मंगवा रहे हैं रिलेटेड पर्सन से, अब जैसे हमने एग्जाम्पल ली थी आर्किटेक्ट से, हम घर बनवा रहे हैं अपना, तो आर्किटेक्ट बाहर बैठा है, वो हमारा रिलेटेड पर्सन, लेटर से सन है हमारा, बच्चा है, उससे हमने सर्विसेज लिए आर्किटेक्ट से, उसे मैप बनवाया इंडिया में अपने रेजिडेंशियल हाउस के लिए. तो रेजिडेंशियल हाउस इज नॉट फॉर द फर्दरेंस ऑफ बिजनेस. सो इंपोर्ट ऑफ सर्विसेज बाय टैक्सेबल पर्सन फ्रॉम ए रिलेटेड पर्सन इन द कोर्स ऑफ फर्दरेंस ऑफ बिजनेस. तो यहाँ बिजनेस नहीं कर रहे इसलिए वो चीज़ जो है सप्लाई में नहीं आएगी, बिकॉज दैट पर्सन इज दैट द पर्सन हु इज रिसिपियंट ऑफ सर्विस, वो बिजनेस के लिए नहीं ले रहा. यही अगर ऑफिस प्लान लिया होता हमने from related person without consideration, so that would have been a supply. So this was basically schedule 1. Then schedule 2. Schedule 2 hai activities to be treated as supply of goods or supply of services. Ab yahan par ye dispute nahi hai ki ye item taxable hai ya nahi hai, supply to hai, lekin goods ki supply hai, services ki supply hai, ye main decision dena hai yahan par ki supply of goods kab kahi jayegi aur supply of services kab ki jayegi. आप जानते हैं हम कई चीजें रेंट पे लेते हैं, उस केस में क्या होता है कि रेंट में टाइटल ऑफ गुड्स जो है वो जो हमें रेंट पे प्रॉपर्टी दे रहा है उसके पास रहता है. तो इसमें जो प्रॉपर्टी हमारे पास एक्चुअली ट्रांसफर नहीं होती, हम उसकी सिर्फ सर्विसेज फॉर द टाइम बीइंग लेते हैं. सो यहाँ जो मेन क्राइटेरिया इस शेड्यूल 2 में रहेगा वो ये है, टाइटल ट्रांसफर हो रहा है या नहीं हो रहा. सो अब हम इसको पढ़ते हैं. तो पहला है, एनी ट्रांसफर ऑफ टाइटल इन गुड्स इज अ सप्लाई ऑफ गुड्स. तो अगर टाइटल ही ट्रांसफर कर दिया हमने, एक्चुअल आइटम मोबाइल फोन लेने के, उसने हमें मोबाइल फोन दे दिया, हमारा हो गया, दैट इज ए सप्लाई ऑफ गुड्स, इसमें सर्विस का कोई इशू नहीं है. देन एनी ट्रांसफर ऑफ राइट इन गुड्स और अनडिवाइडेड शेयर इन गुड्स विदाउट ट्रांसफर ऑफ टाइटल देयर ऑफ. अगर टाइटल ट्रांसफर नहीं है तो वो क्या है, सप्लाई ऑफ सर्विस. जैसे हम मजार में गए, बाइक हम गोवा में गए घूमने के लिए, वहाँ पर वहाँ बाइक मिलते हैं गोवा में, क्योंकि आप अपना बाइक तो जलंधर से लेके नहीं जाओगे. तो गोवा में जाके आपने बाइक किराए पे लिया, मोटरसाइकिल किराए पे लिया, तो मोटरसाइकिल आपने परचेज नहीं किया, किराए पे लिया, टाइटल उसके पास ही रहा, आरसी उसी के नाम पे रही मोटरसाइकिल की, आपने मोटरसाइकिल खुद चलाने के लिए लिया है, तो वो सर्विस मानी जाएगी, वो रेंट माना जाएगा, सर्विस मानी जाएगी. सो इट विल बी टैक्स अंडर सर्विस. अब मोटरसाइकिल पे वैसे टैक्स है उस पर, अब देखिए 28% प्लस 28% मोटरसाइकिल पे टैक्स है, सर्विस का टैक्स जो है वो 18% है. तो वहां जाके ये चीजें मैटर करेंगे कि टैक्स रेट क्या होना चाहिए, सर्विस वाला या गुड्स वाला. देन एनी ट्रांसफर ऑफ टाइटल इन गुड्स अंडर एन एग्रीमेंट विच स्टिपुलेट्स दैट प्रॉपर्टी इन गुड्स, हायर परचेज की हमने चैप्टर पढ़ा हुआ है अकाउंट्स में, यहाँ हायर परचेज का बिजनेस कंसल्टेंसी करते हैं, तो ये हायर परचेज वाला केस यहाँ पर इन्होंने फोर्सी किया हुआ है. एनी ट्रांसफर ऑफ टाइटल इन गुड्स अंडर एन एग्रीमेंट विच स्टिपुलेट्स दैट प्रॉपर्टी इन गुड्स शैल पास एट ए फ्यूचर डेट अपॉन पेमेंट ऑफ फुल कंसिडरेशन एज अग्रीड. सो फ्यूचर डेट में होता है जब हम लास्ट इंस्टॉलमेंट रिसीव करते हैं हायर परचेज में, तो लीगली उसकी प्रॉपर्टी ट्रांसफर होती है लास्ट इंस्टॉलमेंट के बाद. लेकिन अगर वो पहले डिफॉल्ट कर जाए तो प्रॉपर्टी ट्रांसफर नहीं होती. तो यहाँ सब्सटेंस ओवर फॉर्म की बात कर रहे हैं, लीगल फॉर्म चाहे कुछ भी हो आइटम की, बट अगर इन सब्सटेंस वो आइटम आपने बेच दी है, किस्तों में बेच दी है, चाहे लास्ट किस्त के बाद प्रॉपर्टी ट्रांसफर हो रही है, तो जीएसटी पर्पजेज के लिए वो सप्लाई ऑफ गुड्स है हायर परचेज वाला, तो उस पर टैक्स गुड्स वाला लगेगा. देन सेकेंड हेडिंग है लैंड एंड बिल्डिंग. अब लैंड बेचने पर क्या टैक्स लगेगा, या लैंड की लीज पे क्या सिस्टम रहेगा, या बिल्डिंग की लीज पे क्या सिस्टम रहेगा, ये बात यहाँ पर रखी है.
So any lease, tenancy, easement, license to occupy land is a supply of services. तो लैंड को अगर हम किसी भी तरह से किराए पर देते हैं तो वो सर्विस है, तो गुड्स नहीं है. सो एनी लीज और लेटिंग आउट ऑफ अ बिल्डिंग इंक्लूडिंग कमर्शियल, इंडस्ट्रियल और रेजिडेंशियल कॉम्प्लेक्स फॉर बिजनेस और कॉमर्स आइदर होली और पार्टली इज अ सप्लाई ऑफ सर्विसेज. सो लेटिंग किसी भी तरह की है, बिल्डिंग की है, लैंड की, वो सर्विस है. इसमें एक चीज जो हम रुकना चाहेंगे वो ये है, एनी लीज और लेटिंग ऑफ ए बिल्डिंग, सेकेंड लाइन में पहले लिखा बिजनेस और कॉमर्स. तो अगर बिजनेस और कॉमर्स के लिए दी गई है तो ही सर्विस मानी जाएगी. अगर मान लो रेजिडेंशियल के लिए हमने किराए पर दी, आप देखेंगे रेजिडेंशियल हाउसेस पे हम जीएसटी नहीं लगाते, नहीं चार्ज करते. जो रेजिडेंशियल हमने मान लो मेरा कोई चंडीगढ़ में घर है तो मैंने उसको किराए पर दिया हुआ है और वो जो किराएदार है वो अपने रेजिडेंशियल पर्पज के लिए उसको यूज कर रहा है, तो दैट इज नॉट ए सर्विस बेसिकली, वो उस पर टैक्स नहीं लगता. तो यहाँ भी इन्होंने उस चीज को रिट्रेड किया कि वो बिजनेस और कॉमर्स के लिए आपने किराए पर दी है, लेकिन बेसिक चीज जो कहने जा रहे हैं कि सर्विस है, वो किराए वाली आइटम सर्विस है. देन सॉरी, ट्रीटमेंट और प्रोसेस. अब जैसे हम अपनी गाड़ी ठीक करवाने जाते हैं वर्कशॉप में, तो हमारी गाड़ी पे वो बंदा प्रोसेस करता है, गाड़ी चेंज नहीं करता, उसको ठीक करता है या उसमें अमेंडमेंट्स करता है, उसमें कोई पार्ट्स चेंज करता है. सो एनी ट्रीटमेंट और प्रोसेस, या जॉब वर्क में माल गया उसको ठीक होके आया, सो एनी ट्रीटमेंट और प्रोसेस विच इज अप्लाई टू अनदर पर्सन्स गुड्स इज अ सप्लाई ऑफ सर्विसेज. अब आ गया ट्रांसफर ऑफ बिजनेस एसेट्स. यस, फोर्थ पॉइंट. सो ट्रांसफर ऑफ बिजनेस एसेट्स हमने पढ़ा ऊपर कि चाहे कंसिडरेशन के बगैर भी दें तो वो टैक्सेबल है, सप्लाई है. अब ये कह रहे हैं कि वेयर गुड्स फॉर्मिंग पार्ट ऑफ एसेट्स ऑफ बिजनेस आर ट्रांसफर्ड और डिस्पोज्ड ऑफ और अंडर एनी डायरेक्शन ऑफ द पर्सन कैरिंग ऑन द बिजनेस सो एज नो लॉन्गर टू फॉर्म पार्ट ऑफ दोज एसेट्स. सो ये आपने बिजनेस एसेट ट्रांसफर किए हैं, जो बिजनेस बंदा कर रहा है उसने उसको बेचा है या ट्रांसफर किया है. सो नो लॉन्गर एज टू फॉर्म पार्ट ऑफ दोज एसेट्स वेदर और नॉट फॉर ए कंसिडरेशन सच ट्रांसफर इज ए सप्लाई ऑफ गुड्स बाय द पर्सन. तो ये बात पहले भी कह चुके हैं कि वो बिजनेस एसेट्स अगर विदाउट कंसिडरेशन में भी देंगे तो वो ये रिपीट ही हो गया सेम पार्ट. नेक्स्ट बी पार्ट, वेयर बाय और अंडर द डायरेक्शन ऑफ ए पर्सन कैरिंग ऑन ए बिजनेस गुड्स हेल्ड और यूज फॉर द पर्पज ऑफ बिजनेस आर पुट टू एनी प्राइवेट यूज. अब यहाँ पर एक नई चीज आई, नई सिचुएशन आ रही है. अब लेट्स से आई हैव ए बिजनेस एसेट, लेट्स से आई हैव ए मोटर कार एंड माई रिलेटिव्स कम फ्रॉम दिल्ली एंड ही वांट्स टू विजिट अमृतसर फॉर गोल्डन टेम्पल और अदर विजिट्स इन अमृतसर. तो ही सेज कि आप मुझे अपनी कार एक दिन के लिए दे दीजिए, दो दिन के लिए दे दीजिए क्योंकि मैं जाना चाहता हूँ. तो मतलब प्राइवेट यूज के लिए हमने एसेट्स को यूज किया, या इवन बिजनेस मैन अपना जो बिजनेस एसेट है उसको प्राइवेट, जैसे लैपटॉप है आजकल हम घर में बच्चे हमारे ये ट्यूशंस कर रहे हैं या स्कूल पढ़ा रहे हैं लैपटॉप से पढ़ा रहे हैं, तो वो है तो हमारा पर्सनल यूज ही हो रहा है. तो अपने चिल्ड्रन की एजुकेशन के लिए हम अपना बिजनेस लैपटॉप यूज कर रहे हैं. सो वेयर बाय और एनी अंडर द डायरेक्शन ऑफ पर्सन कैरिंग ऑन द बिजनेस गुड्स हेल्ड और यूज फॉर द पर्पज ऑफ बिजनेस आर पुट टू एनी प्राइवेट यूज. सो गुड्स कौन से, बिजनेस के हैं. सो यहाँ कैपिटल गुड्स भी हो सकते हैं, स्टॉक एंड ट्रेड भी हो सकता है. सो दोज गुड्स आर यूज्ड फॉर ए प्राइवेट पर्पसेस और आर यूज्ड और मेड अवेलेबल टू ए पर्सन फॉर यूज फॉर एनी पर्पस अदर देन पर्पस ऑफ बिजनेस. या बिजनेस पर्पस के लिए नहीं यूज हो रहे या प्राइवेट नहीं हो रहा तो किसी और चैरिटेबल पर्पस के लिए यूज हो रहा है या कोई ऐसा पर्पस जो बिजनेस को फायदा नहीं दे रहा. वेदर और नॉट फॉर ए कंसिडरेशन द यूसेज और मेकिंग अवेलेबल ऑफ सच गुड्स इज सप्लाई ऑफ सर्विसेज. अब यहाँ भी टाइटल ट्रांसफर नहीं है. So, पहली बात तो ये है कि भाई ये चीज पे सप्लाई है, ये अगर हम प्राइवेट करते हैं, है हमारा बिजनेस एसेट है उसको प्राइवेट यूज करते हैं, ये सप्लाई है. पहली चीज तो ये है. तो सप्लाई कौन सी है, गुड्स वाली सप्लाई नहीं है, सर्विसेज वाली सप्लाई है. तो ये सेक्शन ये कहने की बात कर रहा है. देन वेयर एनी पर्सन सीजिस टू बी टैक्सेबल पर्सन, सीजिस टू बी टैक्सेबल पर्सन. टैक्सेबल पर्सन कौन है, जिसको रजिस्ट्रेशन कराना जरूरी है. अब रजिस्ट्रेशन उसके लिए कब जरूरी है, जब वो थ्रेशहोल्ड एक्सीड करता है या वो जो वहां पर प्रोविजन लिखी है कि रिवर्स चार्ज है या ई कॉमर्स ऑपरेटर है व्हाटएवर, तो वहां पर उसकी वो जो कंडीशंस है वो खत्म हो जाती है. अब वो बंदा टैक्सेबल अपना नंबर सरेंडर कर रहा है. वेयर एनी पर्सन सीजिस टू बी टैक्सेबल पर्सन एनी गुड्स फॉर्मिंग पार्ट ऑफ द एसेट्स ऑफ एनी बिजनेस कैरिड ऑन बाय हिम शैल बी डीम्ड टू बी सप्लाइड बाय हिम इन द कोर्स और फर्दरेंस ऑफ एनी बिजनेस इमीडिएटली बिफोर ही सीजिस टू बी टैक्सेबल पर्सन. सो एनी गुड्स फॉर्मिंग पार्ट ऑफ द एसेट्स ऑफ द बिजनेस shall be deemed to be supplied by him. So, मतलब ये है कि आप बिजनेस कर रहे थे पहले नॉर्मल वे में,
अब बिजनेस बंद कर दिया, अब बिजनेस के एसेट्स आपके फ्री हो गए, तो आपने उसको बेचा नहीं है किसी को, तो बिजनेस आपने बंद कर दिया सिंपल, तो वो कहते हैं कि आपको डीम टू बी सप्लाइड बाय हिम है। तो चाहे आपने एक्चुअल किसी को बेचा ना और ट्रांसफर ही ना की हो, जैसे सेक्शन 7 में बोला सेल ट्रांसफर एक्सचेंज वो कुछ नहीं किया आपने, बट इवन देन इट इज ए डीम्ड सप्लाई बाय हिम इन द कोर्स ऑफ फर्दरेंस ऑफ हिज बिजनेस इमीडिएटली बिफोर ही सीजेस टू बी टैक्सेबल पर्सन। लेकिन इसमें थोड़ी सी रिलीफ दी गई है कि अगर हमने बिजनेस एज ए गोइंग कंसर्न ट्रांसफर किया किसी को, गोइंग कंसर्न कैसे, जैसे पहले आपका प्रोप्राइटरशिप था, आप फैमिली पार्टीशन हो गई या फैमिली में ज्वाइंट बिजनेस कर दिया, उसको फर्म बना लिया या फर्म टू प्रोप्राइटर आ गए, तो पूरा का पूरा बिजनेस ही एज ए गोइंग कंसर्न आप ट्रांसफर कर रहे हैं। गोइंग कंसर्न कैसे ट्रांसफर होता है, जब सारे एसेट्स और सारी लाइबिलिटीज नए बिजनेस में ट्रांसफर होते हैं तो उसको गोइंग कंसर्न कहते हैं, हमारे अकाउंटिंग में ये टर्म ली गई है गोइंग कंसर्न। तो अगर बिजनेस में सिलेक्टिव एसेट्स ट्रांसफर नहीं हो रहे, सारे के सारे एसेट्स ट्रांसफर किए जा रहे हैं, देन ये सप्लाई ऑफ गुड्स डीम्ड नहीं मानी जाएगी, तो उस केस में हो सकता है टैक्स नहीं लगेगा। और द बिजनेस इज कैरीड ऑन बाय द पर्सनल रिप्रेजेंटेटिव हु इज डीम्ड टू बी ए टैक्सेबल पर्सन। सो यहाँ आपके पर्सनल रिप्रेजेंटेटिव को बिजनेस ट्रांसफर कर दिया है, तो जो आगे फर्दर उसने रजिस्ट्रेशन करवा रखी है और उसने आपका बिजनेस को टेक ओवर कर लिया है, तो दैट इज ऑल्सो यहाँ पर उसके ऊपर डबल टैक्सेशन की बात नहीं की गई, सप्लाई की बात नहीं की गई है, सो वो एक्सक्लूडेड है। अदरवाइज अगर आप बिजनेस बंद करते हैं तो दैट इज ए डीम्ड सप्लाई। देन कम्स द फिफ्थ पॉइंट, ये शेड्यूल 2 में चल रहे हैं, तो ये फिफ्थ पॉइंट थोड़ा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर एक बी क्लॉज आएगी जो आगे जाके उसका कई जगह पर रेफरेंस आएगा, सो लेट्स सी दैट। द फॉलोइंग शैल बी ए सप्लाई ऑफ सर्विसेज। अब ये सप्लाई ऑफ सर्विसेज हेडिंग है, पिछली जो हेडिंग थी वो सप्लाई ऑफ गुड्स थी, अब ये हेडिंग है सप्लाई ऑफ सर्विसेज है। तो पहला आ गया रेंटिंग, ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं। दूसरा बी आ गया कंस्ट्रक्शन, कंस्ट्रक्शन ऑफ ए कॉम्प्लेक्स बिल्डिंग, जैसे फ्लैट बनाते हैं बिल्डर्स, कमर्शियल कॉम्प्लेक्स बनते हैं, ये आपकी कॉलेज बिल्डिंग्स बनती हैं या रेजिडेंशियल हाउसेस हैं बनते हैं, तो ऑल टाइप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन ऑफ ए कॉम्प्लेक्स बिल्डिंग सिविल स्ट्रक्चर और पार्ट देयर ऑफ इंक्लूडिंग ए कॉम्प्लेक्स और बिल्डिंग इंटेंडेड फॉर सेल टू ए बायर होली और पार्टली। सो ऐसी बिल्डिंग भी जो आपने आगे किसी को बेचनी है, मतलब खुद अपनी बिल्डिंग बनाई फिर आपने बेचने के लिए बनाई, एज ए स्टॉक इन ट्रेड बनाई है बिल्डिंग बनाई अपने लिए, तो जब आप उसको बेचोगे तो वो सप्लाई ऑफ सर्विस मानी जाएगी। सो एनी काइंड ऑफ बिल्डिंग फ्लैट मेड बाय बिल्डर और उसको बाद में ये बेचता है, तो रियल एस्टेट, ये जीएसटी का कंसेप्ट आ रहा है हमारे सामने। तो बिल्डर के एंगल से सोचें तो बिल्डर जो बिल्डिंग बना के सेल करता है दैट इज ए बेसिकली सर्विस, वो सर्विस कैटेगरी में आएगा। अब इसकी एक एक्सेप्शन भी है, हमने ये भी पढ़ा हुआ है कि जो बिल्डिंग्स है वो तो इमोबल प्रॉपर्टी होती हैं, वो कैसे हम उस पर हम जीएसटी लगा सकते हैं, तो वो तो नहीं लगना चाहिए हमारा, वो मन नहीं मानता उसमें, तो इसलिए उन्होंने एक्सेप्शन दे दी यहाँ पर, एक्सेप्ट वेयर द एंटायर कंसिडरेशन हैज बीन रिसीव्ड आफ्टर इशुएंस ऑफ कंप्लीशन सर्टिफिकेट वेयर रिक्वायर्ड बाय द कॉम्पिटेंट अथॉरिटी और आफ्टर इट्स फर्स्ट ऑक्यूपेशन विच एवर इज अर्लियर। सो कहने का मतलब ये है कि एक फ्लैट बना, पहले फ्लैट बनने से पहले आपने बुकिंग अमाउंट ले ली अपने बायर से, तो जो बुकिंग अमाउंट लेते ही वो इस क्लॉज में कवर हो गए और दैट इज टैक्सेबल एज ए सर्विस। बट मान लो आपने फ्लैट बनाए, 10 फ्लैट बनाए, 5 में बुकिंग आ गई, 5 की तो यहाँ पर सर्विस होगी, 5 फ्लैट जो आपने पहले बुकिंग अमाउंट नहीं ले सके किसी से, उसके बाद कंप्लीशन कंप्लीट कर दी, सर्टिफिकेट ले लिया फ्रॉम द कॉम्पिटेंट अथॉरिटी, उसके बाद उसको आपने सेल पर लगाया, सो दैट सेल उसकी फिर रजिस्ट्री भी होगी जाके आगे, तो उस चीज पे जीएसटी नहीं लगेगा, वो सर्विस नहीं है। पर इसमें जो मेन कैच है कि एंटायर कंसिडरेशन हैज बीन रिसीव्ड आफ्टर इशुएंस ऑफ सर्टिफिकेट, बट नॉर्मली देखने में ये आया कि जो फ्लैट्स वगैरह बनते हैं उसमें वो क्या करते हैं, वो सीलिंग का काम छोड़ देते हैं, इनकम्प्लीट छोड़ देते हैं, टैप्स नहीं लगाते, फ्लोरिंग नहीं लगाते, तो कंप्लीशन होती नहीं प्रैक्टिकली, तो प्रैक्टिकली वो बाद में उसको वो कंप्लीट करते हैं जब उसके पास कंसिडरेशन या पार्ट आता है, तो उसके बाद वो कंप्लीशन करते हैं, सो उस केस में वो जीएसटी में कवर होंगे। हालांकि इसमें जो सर्विस के आने की वजह से 18% टैक्स लग गया, हमें लग रहा है 18% टैक्स लग जाएगा, उसके लिए आगे मैंने थोड़ा सा एक टॉपिक इसमें दिया, थोड़ा अगर टाइम होगा तो गो थ्रू करेंगे। जो रियल एस्टेट टैक्सेशन है उसमें थोड़ा सा इन्होंने रेट कम दिए हैं, तो रेट ऑफ टैक्स कम है, अगर 45 लाख से कम फ्लैट है तो उसकी वैल्यू उन्होंने 1% पे सिर्फ जीएसटी लगाना है, या 5% की स्कीम भी है उसमें आप ITC नहीं ले सकते, जो बिल्डर है ITC के बगैर अगर बेचते तो 5% की स्कीम भी है वहां पर, या फिर वहां पर यह भी कहा गया कि 80% ऑफ जो आइटम है
वो आपके पास जो आनी चाहिए वो रजिस्टर्ड पर्सन से आनी चाहिए, तब आपको वो कंसेशनल रेट मिलेगा। बट बेसिकली यहाँ बात हो रही है सप्लाई की, तो सप्लाई जो है वो मानी जाएगी अगर हमने कंसिडरेशन थोड़ी भी रिसीव कर ली एक्चुअल सेल से पहले, कंप्लीशन से पहले, दैट इज अ सप्लाई। उसके बाद नेक्स्ट सी डी ई पॉइंट हम फास्ट गो कर लेते हैं। इसमें आपके सॉफ्टवेयर वाले आ गए, इंटेलेक्चुअल राइट्स आ गए, पेटेंट्स वगैरह आ गए। तो ये हम जब बेचते हैं तो ये सप्लाई ऑफ सर्विसेज ही है, सॉफ्टवेयर की सेल। सॉफ्टवेयर चाहे आपने कस्टमाइज किया हो या एनुअल मेंटेनेंस के कॉन्ट्रैक्ट हैं, व्हाटएवर। इसके बाद ई पॉइंट जो है वो मेन पॉइंट है, एग्रीइंग टू द ऑब्लिगेशन टू रिफ्रेन फ्रॉम एन एक्ट और टू टॉलरेट एन एक्ट और ए सिचुएशन और टू डू एन एक्ट। तो ये काफ़ी टेक्निकल सी लैंग्वेज लिखी हुई है यहाँ पर, अब मैं आपको प्रैक्टिकली समझाता हूँ। तो हमारे पास एक हम रजिस्टर्ड वेंडर हैं रेल कोच फैक्ट्री कपूरथला के, तो वहाँ पर हम फेविकोल सप्लाई करते हैं। तो रेल कोच फैक्ट्री का ये रहता है कि वो ऑनलाइन टेंडरिंग करते हैं उसको, तो जिसका टेंडर लो है, जो क्रेडेंशियल मीट आउट करता है, तो उसको वो टेंडर दे देते हैं। तो हम उसको बेसिकली पूलिंग कर लेते हैं, हम दूसरे वेंडर को कहते हैं तुम इस टेंडर में पार्टिसिपेट ही ना करना, मैं तेरे को अलग से पेमेंट दे दूंगा या उसके लिए मैं तुझे कंसिडरेशन दे दूंगा, आप इस टेंडर में पार्टिसिपेट ना करो, जो हमारा मेन कॉम्पिटिटर है। सो एग्रींग टू द ऑब्लिगेशन टू रिफ्रेन फ्रॉम एन एक्ट, तो उसने कुछ किया ही नहीं है, ना करने के भी पैसे दे रहे हैं हम उसको, और टॉलरेट एन एक्ट और सिचुएशन और टू डू एन एक्ट। सो उसको कुछ ऐसा करने की कह रहे हैं या नहीं करने के लिए कह रहे हैं जिस वजह से आपको उसको कुछ पैसे देने पड़ रहे हैं या ऑब्लिगेशन कर रहे हैं, तो उस चीज को भी उन्होंने सप्लाई माना है, तो सप्लाई ऑफ सर्विस माना है उस चीज को। देन एफ, ट्रांसफर ऑफ राइट टू यूज एनी गुड्स फॉर एनी पर्पस वेदर और नॉट फॉर ए स्पेसिफाइड पीरियड फॉर कैश डेफर्ड पेमेंट और वेदर वैल्यूएबल कंसिडरेशन। तो यहाँ राइट टू यूज एनी गुड्स है, मैंने आपने मान लो आपने 5 साल के लिए अपनी कार किराए पर दे दी और कार की आरसी आपके नाम पर ही है, तो ट्रांसफर ऑफ राइट टू यूज किया है लेकिन गुड्स नहीं किए। तो राइट ट्रांसफर या टाइटल ट्रांसफर पर गुड्स है, राइट ट्रांसफर पर सर्विस है। तो ये बेसिकली कंसेप्ट निकल के आ रहा है यहाँ पर। सो ये बेसिकली फ्रेंड्स था हमारा सप्लाई का शेड्यूल नंबर 2। अब शेड्यूल नंबर 3 पर हम आते हैं। तो पहले सेक्शन 7 पढ़ा हमने, फिर सेक्शन 1 पढ़ा कंसिडरेशन के बगैर करते तो सप्लाई है, फिर सेक्शन शेड्यूल 2 पढ़ा जिसमें कहा है कि गुड्स क्या है सप्लाई, सर्विस क्या है सप्लाई। अब है कि ये आइटम सेक्शन 7 में भी मीट आउट करते हैं आइटम्स, ये आइटम्स शेड्यूल्स में भी मीट आउट करते हैं, फिर भी गवर्नमेंट कहती है ये सप्लाई नहीं है। तो लेट्स सी व्हाट आर दीज आइटम्स। सर्विसेज बाय एन एम्प्लॉई टू द एम्प्लॉयर इन द कोर्स ऑफ और इन रिलेशन टू हिज एम्प्लॉयमेंट। सो एम्प्लॉयर एम्प्लॉई कोई सर्विसेज दी जा रही है एम्प्लॉई द्वारा, तो वैसे तो वो सप्लाई में आती हैं बट इन्होंने उसको स्पेसिफिकली बाहर निकाल दिया। सर्विसेज बाय एम्प्लॉई टू द एम्प्लॉयर इन द कोर्स ऑफ और इन रिलेशन टू हिज एम्प्लॉयमेंट। अभी रिसेंटली एक एडवांस रूलिंग आई जिसमें उन्होंने कहा डायरेक्टर की जो सर्विसेज हैं उसको उन्होंने कहा कि इसमें टैक्स कर दो, तो दैट इज़ अ डिस्प्यूटेड वन। तो ये शेड्यूल क्लियरली यहाँ पर कह रहा है कि अगर एम्प्लॉई डायरेक्टर है तो उसके अगर कोई सैलरी दे रही है कंपनी, तो उस केस में दैट इज नॉट ए सप्लाई ऑफ गुड्स और ना ही वो सप्लाई ऑफ सर्विसेज है। देन सर्विस बाय ट्रिब्यूनल कोर्ट, तो ये तो बेसिक ही है कि गवर्नमेंट को कोई टैक्स नहीं है उस पर, ट्रिब्यूनल है, कोर्ट है, कोई पंचायत है, कोई मेंबर ऑफ पार्लियामेंट वो एम्प्लॉई नहीं है अपनी गवर्नमेंट का, फिर भी उसकी जो सैलरी उस पर नहीं है, तो ऐसे ही और चीज़ें कही हैं। इसके बाद फोर्थ पॉइंट है सर्विसेज ऑफ फ्यूनरल बरियल क्रेमेटेरियम और मर्चुरी, तो ये इनको बाहर रखा गया सप्लाई की डेफिनेशन से। देन वही जो मैंने अभी आपको बताया था पॉइंट नंबर 5 का जो क्लॉज बी जो फ्लैट वाली बात हमने की थी, तो पहले ये कहता है सेल ऑफ लैंड जो है वो सप्लाई ऑफ सर्विस नहीं है ना गुड्स है, सो लैंड के ऊपर कोई टैक्स नहीं है, वो सप्लाई है ही नहीं। बट कई बार लैंड और बिल्डिंग इकट्ठी बिकती है, तो उस केस में क्या होगा, तो उस केस में वो रूल फॉलो करेंगे जो ऊपर पड़ा है। अगर इंटायर कंसिडरेशन या पार्ट ऑफ द कंसिडरेशन पहले ले लिया तो वो सप्लाई ऑफ सर्विस मानी जाएगी, तो वो चीज़ वहाँ एप्लीकेबल होगी, तो ये इस सेक्शन में नहीं आएगा। तो सेल ऑफ लैंड एंड सब्जेक्ट टू क्लॉज बी ऑफ पैराग्राफ 5 ऑफ शेड्यूल 2 सेल ऑफ बिल्डिंग। सो सेल ऑफ बिल्डिंग अगर हम करते हैं कॉमे के बाद आया, सिर्फ सेल ऑफ बिल्डिंग है यहाँ पर, तो ये वो सिचुएशन फोरसी कर रहे हैं जहाँ पर आपने बनी बनाई बिल्डिंग सेल कर दी है कंप्लीशन सर्टिफिकेट के बाद। अब शुरू में हमने पढ़ा था एक्शनेबल क्लेम, तो एक्शनेबल क्लेम जो है उस पर सप्लाई माना जाता है, लेकिन सब तरह के एक्शनेबल क्लेम सप्लाई नहीं आएंगे, तो क्योंकि यहाँ पर लिखा हुआ है।
तो एक्शनेबल क्लेम क्या है कि आपने किसी से पैसे लेने थे आप नहीं ले सके, बैंक ने आगे उसको ठेका दे दिया कि आप मेरे तरफ से ये पैसा रिकवर करो, एक्शनेबल क्लेम ट्रांसफर कर दिया, तो वो एक्शनेबल क्लेम क्या टैक्सेबल है? तो एक्शनेबल क्लेम कौन से टैक्सेबल नहीं है वो यहाँ लिखा हुआ है, एक्शनेबल क्लेम अदर देन दीज आर नॉट कवर्ड इन सप्लाई। सो ये वाले जो है कवर होंगे, जो यहाँ नहीं लिखे वो कवर नहीं है सप्लाई में। सो कौन से एक्शनेबल क्लेम जो कवर है यहाँ पर, मतलब जो जिस पे सप्लाई का टैक्स लगेगा, वो है लॉटरी, बैटिंग एंड गैम्बलिंग। तो ये अनडिजायरेबल एक्टिविटीज हैं, अगर इसका कोई एक्शनेबल क्लेम है वो टैक्सेबल है, सप्लाई की डेफिनेशन में आएगा, वो एक्सक्लूडेड नहीं है। अदरवाइज जितने भी एक्शनेबल क्लेम्स हैं, ऑल्दो वो मेन सेक्शन में टैक्सेबल है, बट वो बाहर है सप्लाई की डेफिनेशन में, ना इधर गुड्स है ना वो सर्विस है। इसके बाद एक और सेक्शन सप्लाई के साथ हम करते हैं, फिर हम थोड़े से क्वेश्चंस करेंगे इसके बाद। तो अब है कॉम्पोजिट, पहले हमने सेक्शन 7 किया, उसके बाद शेड्यूल्स किए, अब सेक्शन 8 करने जा रहे हैं हम, द टैक्स लायबिलिटी इन रिस्पेक्ट ऑफ कॉम्पोजिट एंड मिक्स सप्लाई। अब ये एक कंसेप्ट है जिसमें कन्फ्यूजन होती है कि सप्लाई में, अब मिक्स सप्लाई आ गई, कॉम्पोजिट सप्लाई आ गई, तो उसके ऊपर भी डिबेट रहता है कि टैक्स कैसे लगाया जाए। तो इसमें सेक्शन 8 बात करते हैं इनकी टैक्सेबिलिटी की। तो सेक्शन 8 सेज टैक्स लायबिलिटी ऑन कॉम्पोजिट और मिक्स सप्लाई शैल बी डिटरमिन्ड इन द फॉलोइंग मैनर। तो पहले हम चेक कर लें कॉम्पोजिट सप्लाई है क्या। तो सेक्शन 2 सब सेक्शन 30 में उसकी डेफिनेशन है, नीचे हमने लिखा है कॉम्पोजिट सप्लाई मीन्स ए सप्लाई ऑफ गुड्स, सॉरी मीन्स ए सप्लाई मेड बाय टैक्सेबल पर्सन। सो मीन्स है यहाँ पर एग्जॉस्टिव डेफिनेशन है, मेड बाय टैक्सेबल पर्सन टू ए रिसिपियंट। पहली बात तो ये है कि टैक्सेबल पर्सन सप्लाई कर रहा है टू ए रिसिपियंट कंसिस्टिंग ऑफ टू और मोर टैक्सेबल सप्लाईज। सो यहाँ मोर देन वन सप्लाई है सेम ट्रांजैक्शन में, किस चीज की हो सकता है, गुड्स की भी या सर्विसेज की भी, और एनी कॉम्बिनेशन देयर ऑफ, मिक्स भी हो सकता है, गुड्स भी या सर्विस भी है, विच आर नेचुरली बंडल्ड। नेचुरली बंडल्ड इंपॉर्टेंट थिंग है यहाँ पर, आर्टिफिशियल कुछ ना हो, वो नेचुरल वे में सप्लाई हो रही है, एंड सप्लाइड इन कंजक्शन विद ईच अदर, और एक साथ मिलकर ही वो सप्लाई हो सकती है, अलग अलग नहीं सप्लाई हो सकती, और इन द ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस, वन ऑफ विच इज ए प्रिंसिपल सप्लाई। एक प्रिंसिपल सप्लाई है, दूसरी उसकी एंसिलरी सप्लाई है, दोनों इस तरह से है कि नेचुरली बंडल्ड है और कॉम्बिनेशन में सप्लाई की जा रही है, तो ऐसी सप्लाई जो है वो कॉम्पोजिट सप्लाई है। एग्जाम्पल भी दिया है इन्होंने एक्ट में, वेयर गुड्स आर पैक्ड एंड ट्रांसपोर्टेड विद इंश्योरेंस द सप्लाई ऑफ गुड्स पैकिंग मटेरियल्स। अब गुड्स सप्लाई कर रहे हैं हम, शर्ट्स का मान लो हमने कंसाइनमेंट मंगवाया दिल्ली से, तो शर्ट्स जब आएंगी तो वो बॉक्सेस में पैक होंगी, फिर उसके बाद फर्दर पैकिंग होगी, बॉक्सेस की कार्टून्स में पैकिंग होगी, फिर इन ट्रांजिट इंश्योरेंस भी लगेगी उस पर। तो हमें जो प्राइस मिल रही है वो कॉस्ट इंश्योरेंस फ्रेट मिल रही है, तो उसने बिल जो बनाया उसमें उसने पहले आइटम की वैल्यू लगाई, फिर उसके बाद फ्रेट चार्जेस ऐड किए, इंश्योरेंस ऐड किए, फिर टोटल वैल्यू बनाई, अब उस पर उसने टैक्स लगाना है। तो टैक्स कैसे लगेगा वो सेक्शन 8 में लिखा हुआ है। सेक्शन 8 कहता है टैक्स कैसे लगेगा, कॉम्पोजिट सप्लाई कंप्राइजिंग ऑफ टू और मोर सप्लाई, वन ऑफ विच इज ए प्रिंसिपल सप्लाई शैल बी ट्रीटेड ए सप्लाई ऑफ सच प्रिंसिपल सप्लाई। सो जो प्रिंसिपल सप्लाई जो उसका टैक्स रेट है वो अप्लाई करेंगे इस ट्रांजेक्शन पे जहां पर मोर देन वन सप्लाई है। तो कमिंग बैक टू द एग्जांपल, तो शर्ट्स मंगाई है, रेडीमेड शर्ट्स है, लेट्स से उस पे 12% टैक्स है, तो जो उस पे फ्रेट लगाया जाए, इंश्योरेंस लगी है, तो जो भी पैकिंग मटेरियल लगा उस पे जो टैक्स लगेगा दैट विल बी योर प्रिंसिपल सप्लाई, तो दैट विल बी 12%। ऑल दो फ्रेट पे हम कह सकते हैं अगर इंडिपेंडेंट ट्रांसपोर्ट कंपनी से बिल लेते हैं उसका अलग से पेमेंट करते हैं तो 5% है, पर इस केस में क्योंकि एक बिल में आप कंबाइंड रूप में उसको दे रहे हैं और एक ही उसकी कंसिडरेशन चार्ज कर रहे हो, कॉम्पोजिट कंसिडरेशन चार्ज कर रहे हो, कॉम्पोजिट सप्लाई दे रहे हो, तो देन इट इज ए बेसिकली कॉम्पोजिट सप्लाई, एंड उसका टैक्स जो लगेगा वो प्रिंसिपल सप्लाई वाला लगेगा। अब दूसरी इसके पैरेलल टर्मिनोलॉजी है मिक्स्ड सप्लाई। मिक्स सप्लाई और कॉम्पोजिट सप्लाई में डिफरेंस भी देखेंगे आगे जाकर क्या है, पर पहले समझ लें मिक्स सप्लाई है क्या। मिक्स सप्लाई मीन्स, तो ये भी एग्जॉस्टिव डेफिनेशन है, टू और मोर इंडिविजुअल सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज। सो दो गुड्स हैं या दो सर्विस हैं या कॉम्बिनेशन देयर ऑफ है, मेड इन कंजक्शन में चीजें दे यहाँ भी इकट्ठा रहे हैं बाय टैक्सेबल पर्सन। जैसे एक हम स्कीम निकाली टूथपेस्ट के साथ टूथब्रश फ्री दे दिया,
तो डे इकट्ठा दे रहे हैं, पैसे भी इकट्ठे चार्ज कर रहे हैं, तो यहाँ पर फॉर ए सिंगल प्राइस प्राइस भी इकट्ठी चार्ज कर रहे हैं, वेयर सच सप्लाई डज नॉट कॉन्स्टिट्यूट ए कॉम्पोजिट सप्लाई। तो लेकिन यहाँ पर यह नहीं बताया इन्होंने कि मिक्स सप्लाई होती क्या, वो ये कह रहे हैं कि कॉम्पोजिट सप्लाई नहीं है। सो पहले ये कह रहे हैं कि दो सप्लाई होनी चाहिए, कॉम्बिनेशन होना चाहिए, कंजक्शन वाली बात भी सेम है, टैक्सेबल पर्सन है वो भी सेम है, सिंगल प्राइस है वो भी सेम है, लेकिन यहाँ पर ये कह रहे हैं विच डज नॉट कॉन्स्टिट्यूट ए कॉम्पोजिट सप्लाई। तो कॉम्पोजिट सप्लाई में जो मेन बात उन्होंने ऊपर कही थी वो था नेचुरली बंडल्ड। तो नेचुरली बंडल्ड यहाँ पर ना होने की वजह से वो मिक्स सप्लाई में चला जाएगा। और मिक्स सप्लाई की एग्जांपल क्या दी इन्होंने, ए सप्लाई ऑफ पैकेज कंसिस्टिंग ऑफ कैंड फूड्स, स्वीट्स, चॉकलेट्स, केक्स, ड्राई फ्रूट्स, एरेटेड ड्रिंक्स एंड फ्रूट जूसेस व्हेन सप्लाई फॉर ए सिंगल प्राइस। सो हम जैसे ये आजकल गिफ्ट पैक बनाते हैं उसमें सारी आइटम्स होती हैं, कोई आइटम 28% पे, चॉकलेट पे 28% टैक्स लगता है, केक्स पे लेट्स से 18% टैक्स लगता है, बिस्किट्स पे 12% टैक्स लगता है। सो अलग अलग टैक्सेस जूसेस हैं इसमें, तो अलग अलग आइटम है उस पर अलग अलग टैक्स लग रहा है, इकट्ठा हमने एक उसका पैक बना दिया। तो वो जो पैक है दैट इज ए मिक्स सप्लाई। तो अब मिक्स सप्लाई होने की वजह से टैक्स कैसे कैलकुलेट करें उसके लिए हमें सेक्शन 8 में जाना पड़ेगा। सो ईच ऑफ दीज आइटम्स कैन बी सप्लाइड सेपरेटली एंड इज नॉट डिपेंडेंट ऑन एनी वन अनदर। सो ये इंडिपेंडेंट जूस सप्लाई कर सकते हैं हम चाहते तो, लेकिन हमें अच्छा लगा हमने इकट्ठा उसका बकेट बना लिया, इकट्ठा पैकेट बना लिया। सो इट शैल नॉट बी ए मिक्स सप्लाई इफ दीज आइटम्स आर सप्लाइड सेपरेटली। अगर खोल के इसको बेचते हैं तो नहीं, अगर मान लो हमने टैक्स बचाना तो हम दुकानदार को बोलेंगे चॉकलेट हमें अलग दे दीजिए, कोल्ड ड्रिंक अलग दे दीजिए और ये आपका ड्राई फ्रूट अलग दे दीजिए, हम घर जाके पैक करते हैं, तो फिर इंडिविजुअल टैक्स लगेगा, फिर मिक्स सप्लाई से बाहर आ जाएगा। तो यहाँ थोड़ी सी प्लानिंग हो सकती है एज ए कंज्यूमर। तो कमिंग बैक टू सेक्शन 8, अब मिक्स सप्लाई है ये तो हमने तय कर दिया, अब उसमें मैंने जैसे बताया 28% वाली आइटम भी 18 वाली आइटम भी है, तो टैक्स कौन सा लगाएं, 28 वाला लगाएं 18 वाला, टैक्स तो एक ही लगना है क्योंकि बिल में उसने एक ही आइटम लगाया कि प्लेटलेट लगे दिया आपको, इकट्ठा दिया एक आइटम दिए, बिलिंग में तो उसने एक ही आइटम वन पैकेट वन गिफ्ट पैक लिखा उसने सिंपल, अब वन भी गिफ्ट पैक पे टैक्स कौन सा लगाया जाएगा। तो बी पॉइंट में लिखा है मिक्स सप्लाई कंप्राइजिंग टू और मोर सप्लाई शैल बी ट्रीटेड एज सप्लाईज ऑफ दैट पर्टिकुलर सप्लाई व्हिच अट्रैक्ट द हाईएस्ट रेट ऑफ टैक्स। हाईएस्ट रेट ऑफ टैक्स की बात की है, तो मान लो एक पैक में अगर चॉकलेट भी है तो चॉकलेट पे मान लो 28% टैक्स है, या कोल्ड ड्रिंक है उस पर 40% टैक्स है लेट से, तो 40% पूरे पैकेट पे टैक्स लग जाएगा 12% आइटम पे भी। सो मिक्स सप्लाई इस तरह से वर्क करती है। नाउ वी सी सम डिस्कशन के लिए हम थोड़े से इश्यूज टेकअप करते हैं यहाँ पर। तो पहला टॉपिक हम ले रहे हैं पर्सनल कार का। एक पर्सन है उसके पास एक कार है उसकी अपनी, तो उसने उस कार को जाके कार डीलर को सेल कर दिया और नई कार ले ली, एक्सचेंज करा लिया उसको। सो कार उसने जब बेची, अब सवाल ये है कि जो कार उसके पास थी एज ए पर्सनल कार थी, पर्सनल एसेट था, तो उसने उसको अब सेल आउट किया टू द डीलर, तो क्या उस पर GST लगेगा? द आंसर इज नो, बिकॉज ही इज़ नॉट डूइंग एनी बिजनेस, ही इज़ हैविंग ए पर्सनल एसेट, और कार पे तो वैसे भी ब्लॉक्ड होता है GST क्रेडिट, अगर बात करें उसकी इनपुट टैक्स क्रेडिट भी नहीं लिया उसने, तो इसलिए कार पे जो GST पेबल नहीं बनेगा जो पर्सनल कार उसने सेल की है टू द डीलर। बट दूसरी तरफ अभी हम एक थोड़ा कन्फ्यूजन क्रिएट करते हैं, एक डेफिनेशन देखते हैं हम, फिर उसके बाद उसका फाइनल आंसर देते हैं। एक डेफिनेशन है बिजनेस की, ये हमने पहले छोड़ दी थी, अब हम इसको देखने जा रहे हैं। सो बिजनेस की डेफिनेशन सेक्शन 217 में दी गई है, तो वो कहता है कि बिजनेस इंक्लूड्स, तो बिजनेस में ये चीजें शामिल होंगी। इसने तकरीबन ABCD 8 एक्टिविटी शामिल कर दी इसने। सो पहली है एनी ट्रेड, कॉमर्स, मैन्युफैक्चर, प्रोफेशन, वोकेशन, एडवेंचर, वेजर और एनी अदर सिमिलर एक्टिविटी वेदर और नॉट इट इज फॉर ए पिक्यूनरी बेनिफिट, पिक्यूनरी मीन मॉनिटरी बेनिफिट। इसमें एक वर्ड यूज किया है वेजर, वेजर वर्ड है बैटिंग, जो हम शर्तें लगाते हैं मैच फिक्सिंग वो सारी चीजें हैं वेजर, तो बेट है, इट्स ए काइंड ऑफ बेट। तो इस तरह की कोई भी एक्टिविटी करते हैं, ट्रेड करते हैं, सेल परचेज, कॉमर्स जो ट्रांसपोर्टेशन है, इंश्योरेंस, बैंकिंग, मैन्युफैक्चर जिसमें न्यू प्रोडक्ट इमर्ज होता है, तो प्रोफेशन, वोकेशन, एडवेंचर, तो ये सारी एक्टिविटी जो है बिजनेस है। अब दूसरा है एनी एक्टिविटी और ट्रांजेक्शन इन अकॉर्डेंस विद और एंसिलरी और टू सब क्लॉज ए। सो जो कोई ऐसी एक्टिविटी जो ऊपर की एक्टिविटी को सपोर्ट करती है वो भी बिजनेस है, चलो ठीक है। फिर सी पॉइंट कहता है, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, एनी एक्टिविटी और ट्रांजेक्शन इन द नेचर ऑफ सब क्लॉज ए,
सो सब क्लॉज ए में पहला पॉइंट है एनी ट्रेड. ट्रेड क्या होता है? सेल परचेज. कोई आइटम हमने सेल की तो वो ट्रेड हो गया. वेदर और नॉट देर इज ए वॉल्यूम फ्रीक्वेंसी कॉन्टिन्यूटी और रेगुलरिटी ऑफ सच ट्रांजेक्शन. सो उसकी वॉल्यूम मैटर नहीं करती कितना वॉल्यूम आपने किया. सिंगल ट्रांजेक्शन कैन ऑल्सो कॉन्स्टिट्यूट ए बिजनेस. सो इंस्टीट्यूट का जो मैंने स्टडी मटीरियल स्टडी किया उसमें उन्होंने इस बात को कहा है कि अगर पर्सनल कार हम बेचते हैं तो वो पर्सनल एसेट है तो वो नहीं आता उसमें. तो इसी तरह से एक और एग्जांपल उन्होंने लिया, गोल्ड बैंगल्स है लेडी के पास पुराने, वो उसको बेचने जाती है ज्वेलर को, तो दैट इज आल्सो नॉट ए टैक्सेबल सप्लाई बिकॉज इट इज ए पर्सनल एसेट. वो बात कर रहे हैं वहां पर. लेकिन यहाँ पर ये कह रहे हैं कि सिंगल ट्रांजेक्शन भी जो है वो बिजनेस है. तो इंस्टीट्यूट ने वहां पर अपनी वो दे दिया है डिस्क्लेमर कि इट मे इंटरप्रेट लाइक दैट. तो इसमें प्रैक्टिकल व्यू हमें लेकर चलना पड़ेगा कि अगर बंदा बिजनेस एक्चुअली नहीं कर रहा जो हमारी जनरल टर्म्स में है तो हम उसको बिजनेस नहीं मानेंगे. अदरवाइज तो हर चीज़ हर ट्रांजेक्शन पे जीएसटी लग जाएगा, तो जहाँ थोड़ा सा भी होगा. तो इसलिए बेसिकली बिजनेस मीन्स एक्चुअल इंटेंशन टू डू द बिजनेस बेसिकली. तो सिंगल ट्रांजेक्शन अगर पर्सनल एसेट है बंदे का वो बेच रहा है तो दैट शुड नॉट बी टैक्सेबल. इसके अलावा बिजनेस की डेफिनेशन में एक दो चीजें और देख लेते हैं हम यहाँ पर. सप्लाई और एक्विजिशन ऑफ गुड्स इंक्लूडिंग कैपिटल गुड्स एंड सर्विसेज इन कनेक्शन विद कमेंसमेंट और क्लोजर ऑफ बिजनेस. सो कैपिटल गुड्स भी खरीदते हैं, उस पर हम इनपुट ले सकते हैं, तो उस बात को इसमें इन्होंने रिट्रेड किया है. देन प्रोविजन बाय ए क्लब एसोसिएशन सोसाइटी और एनी बॉडी ऑफ द फैसिलिटीज और बेनिफिट्स टू इट्स मेंबर्स. आपको याद होगा इनकम टैक्स में एक कंसेप्ट है, कंसेप्ट ऑफ म्यूचुअलिटी. तो सेक्शन 28 जो चार्जिंग सेक्शन है उसमें उन्होंने कहा है कि अगर हम म्यूचुअल एसोसिएशन है तो उसकी इनकम एग्जम्प्ट है, वो टैक्सेबल नहीं है. लेकिन यहाँ पर इन्होंने कहा कि अगर अपना क्लब और एसोसिएशन और सोसाइटी अपने मेंबर्स को कोई सर्विसेज दे रहे हैं, कोई उनको फैसिलिटी दे रहे हैं और उसके पैसे भी ऑब्वियसली चार्ज कर रहे हैं तो उस केस में दैट इज ए बिजनेस. तो बिजनेस माना जाएगा. तो एसोसिएशन को अगर वो थ्रेशहोल्ड से ऊपर जाती है तो उसको अपना जीएसटी नंबर लेना पड़ेगा और अकॉर्डिंगली सप्लाई में माना जाएगा. देन है एडमिशन किसी थिएटर वगैरह में, दैट इज अ सिंपल थिंग. देन सर्विसेज सप्लाइड बाय पर्सन और होल्डर ऑफ ऑफिस, कोई बात नहीं, ये इंपॉर्टेंट नहीं इतना. देन तो बेसिकली बिजनेस की डेफिनेशन में हम इसलिए आए थे कि सिंगल ट्रांजेक्शन कैन ऑल्सो कॉन्स्टिट्यूट ए बिजनेस. अब अगेन हम उस क्वेश्चन को आके वापस देखते हैं. तो कार के केस में हम जानते हैं कि ब्लॉक्ड क्रेडिट होता है इसमें एक, तो वो भी कंसिडरेशन रहेगी कि ब्लॉक क्रेडिट. जैसे बिजनेस एसेट की बात की हमने तो डेफिनेशन हमने पढ़ी थी सप्लाई की, और उसमें हमने ये डिस्पोजल ऑफ बिजनेस एसेट्स की बात की थी. तो अगर बिजनेस एसेट्स पे इनपुट टैक्स क्रेडिट नहीं लिया या लिया है वो चीज़ भी मैटर करेगी आगे जाकर कि क्या उस पर टैक्स देना है या नहीं देना है. तो आगे एक और एग्जाम्पल है, पेंटर सेल्स पेंटिंग्स एंड डोनेट्स कंसिडरेशन टू पीएम केयर्स फंड. अब एक पेंटर है, उसने अपनी पेंटिंग सेल आउट की तो ये अपने आप में एक ट्रांजेक्शन है और उससे उसको पैसे मिले, दैट इज ए सप्लाई. अब फर्दर उसने क्या किया, वो पैसे अपने पास नहीं रखे, उसको उसने आगे पीएम केयर्स फंड में डाल दिया एज ए डोनेशन. तो इस केस में इट इज ए सप्लाई. आपने आगे जाके उसको कहाँ यूज किया दैट इज नॉट ए मैटर. तो डोनेशन देने से आप उस पर जीएसटी नहीं बचा सकते, तो इट इज ए टैक्सेबल आइटम. इसके बाद फोर्थ एग्जांपल जैसे अभी हमने किया है, रेजिडेंट वेलफेयर एसोसिएशन डिपॉजिटिंग यूटिलिटी बिल्स फॉर नॉमिनल कंसिडरेशन. तो रेजिडेंट वेलफेयर एसोसिएशन है बिजली के बिल अपने मेंबर्स के, उनसे 50-50 रुपए लेके उसको सर्विस दे रहे हैं मेंबर्स को, तो दैट इज आल्सो ए यू नो टैक्सेबल एंड उस पर जीएसटी लगेगा. देन प्रोप्राइटर रिसीविंग आर्किटेक्ट फीस फ्रॉम न्यूयॉर्क फॉर रेजिडेंशियल हाउस. तो यहाँ नॉट फॉर फर्दरेंस ऑफ बिजनेस है, सो देयरफॉर it is not a supply. Then old business assets given to friend free of cost, ITC avail kiya hua us pe aapne. So clearly it is a disposal of business assets schedule 1, even for without consideration it is taxable. Then AC dealers transfers business jeep to his friend running NGO for FOC free of cost. So AC dealer hai, usne apne paas jeep rakhi hui thi pehle AC ke kaam ke liye, phir baad mein uska friend hai मटेरियल तो मुझे जीप चाहिए आपकी परमानेंटली, तो जीप उसने ट्रांसफर की, इट इज अ ट्रांसफर और डिस्पोजल ऑफ एसेट्स हो गया. पर इस पे आईटीसी वेल नहीं किया, जीप जो है एक मोटर व्हीकल है हम ध्यान रखेंगे, तो क्या उस पे टैक्स लगेगा? तो उसके लिए प्रोविजन से एक सेपरेटली आ चुकी है कि जो डिफरेंस जो बुक वैल्यू और
आपने एक्चुअल कंसिडरेशन है उस पर डिफरेंस पे टैक्स लगेगा आपको, मोटर कार के केस में आ चुका है, यूज्ड एसेट्स के बेस में। देन स्टॉक ट्रांसफर्स बिटवीन टू स्टेट्स ऑफ डिस्टिंक्ट पर्सन, तो एक स्टेट से दूसरी स्टेट्स में माल बेच रहे हैं, तो इट इज़ ए सप्लाई, डिस्टिंक्ट पर्सन है। विद इन स्टेट है, विद इन स्टेट में आपके पास एक ही नंबर है, दो डिस्टिंक्ट नंबर है तो डिस्टिंक्ट पर्सन हो गया, तो उसमें भी टैक्स लगेगा। तो आज सुबह सोनिया मैडम ने क्वेश्चन भी मुझे पूछा था इस बारे में, तो उसमें हमने फिर यही कहा था कि एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस रख लें, डिस्टिंक्ट पर्सन बनाने से हमें उस पर टैक्स देना पड़ेगा। देन एजेंट सेलिंग गुड्स फॉर प्रिंसिपल, बिलिंग मेड टू, ये एक ही पॉइंट है एक्चुअली, 9 और 10th का ये सिंगल पॉइंट है। तो एजेंट ने गुड्स सेल किए प्रिंसिपल के लिए और बिलिंग जो कस्टमर को की है वो प्रिंसिपल ने की है, तो यहाँ एजेंट टू प्रिंसिपल कोई ट्रांजेक्शन नहीं हुई है, सीधे प्रिंसिपल ने बिलिंग की है कस्टमर को, तो एजेंट टू प्रिंसिपल यहाँ पर ट्रांजेक्शन हिट नहीं हो रही है, वो सप्लाई नहीं है, जो प्रिंसिपल टू कस्टमर है वो सप्लाई मानी जाएगी। इसके बाद आपका आ गया फ्री सैंपल और गिफ्ट्स हैं, इसको आप वैल्यूएशन के चैप्टर में जाके देख सकते हैं, बट फिर भी यहाँ के लिए हम ये कह सकते हैं जो फ्री सैंपल है उसमें हम कंसिडरेशन नहीं ले रहे हैं, तो इसलिए उसमें कोई टैक्स नहीं लगेगा, सब्जेक्ट टू वो शेड्यूल वन है। अगर शेड्यूल वन वाले लोगों को फ्री सैंपल ले रहे हैं तो उस केस में टैक्स लग जाएगा, जैसे अपनी ब्रांच को दे रहे हैं तो उस केस में टैक्स लग जाएगा। और गिफ्ट के बारे में भी हमने कहा कि एम्प्लॉई को जो गिफ्ट 50,000 तक देते हैं तो कोई टैक्स नहीं है। तो इसके बाद है बाय वन गेट वन ऑफर, सो बाय वन गेट वन में क्या होता है कि आइटम के साथ एक आइटम फ्री दी जाती है। सो प्रैक्टिकली इंस्टीट्यूट ये कहता है उसमें आप ऐसे शो करिए कि उसको आप ये नहीं कह सकते एक आइटम का पैसा चार्ज करें दूसरा आइटम आप फ्री दे रहे हो, इट इज़ ए कंसिडरेशन फॉर टू आइटम्स चार्ज एज ए सिंगल प्राइस। तो इस केस में बेसिकली जो आप एक्चुअल कंसिडरेशन ले रहे हैं वो सप्लाई है, तो जो फ्री वाली दे रहे हैं वो उस पर अलग से टैक्स नहीं देने की जरूरत है, वो इकट्ठी जो कंसिडरेशन है उस पर टैक्स देना है आपको। देन परक्विजिट टू एम्प्लॉइज है, एम्प्लॉई को हमने घर रहने के लिए फ्री दे दिया, उसको ड्राइवर दे दिया, मोटर कार फ्री दे दी एम्प्लॉई को, सो अगेन सर्विसेज बाय एम्प्लॉई टू एम्प्लॉई नॉट टैक्सेबल, शेड्यूल 3 आ गया यहाँ पर हेल्प के लिए। तो आगे है पैकिंग मटीरियल ट्रांजिट इंश्योरेंस ऑन सप्लाई ऑफ शर्ट्स, ये हमने कर लिया। फिर है आगे टीवी सेट्स विद वारंटी एग्रीमेंट, अब टीवी सेट विद वारंटी एग्रीमेंट, वारंटी एग्रीमेंट अपने आप में रिन्यूअल आइटम है लेकिन टीवी सेट के साथ आपको दी जा रही फ्री दी जा रही है, सो ये नेचुरली बंडल्ड आइटम है, सो इट इज़ ए बेसिकली कॉम्पोजिट सप्लाई, तो जो टीवी सेट का रेट है वही रेट लगेगा यहाँ पर वारंटी एग्रीमेंट पे भी, और उस पर टैक्स रेट लगेगा उतना लगेगा कॉम्पोजिट सप्लाई वाला। देन ट्रैवल टिकट फ्रॉम मुंबई टू दिल्ली विद फूड इंश्योरेंस, आप बायर जा रहे हैं तो टिकट के पैसे आपने दिए हैं, तो उसमें आपको वो फूड भी दे रहे हैं, आपकी ट्रांजिट इंश्योरेंस भी करवा रहे हैं, तो ये अगेन एक नेचुरली बंडल्ड आइटम है, आप अलग अलग तो ये सर्विस ले नहीं पा रहे हो, तो इस केस में अगेन टैक्स जो है वो कॉम्पोजिट सप्लाई वाला ही लगेगा। देन नेक्स्ट इंटरेस्टिंग एग्जांपल मैं आपसे अब डिस्कस करने लगा हूँ, एक मेरे पास घर है उसके ग्राउंड फ्लोर में खुद रहता हूँ, फर्स्ट फ्लोर और सेकंड फ्लोर मैंने किराए पर दे दिए, दो फ्लोर मैंने किराए पर दिए सेम पर्सन को, जिसको किराए पर दिए वो बंदा उस घर को एक फ्लोर तो वो अपने बिजनेस के लिए यूज कर रहा है और दूसरा फ्लोर वो रेजिडेंशियल के लिए यूज कर रहा है। अब सवाल ये है कि मैं उससे रेंट इकट्ठा ले रहा हूँ दोनों फ्लोर का, मैंने अलग अलग एग्रीमेंट नहीं किए, मैंने उसको दो फ्लोर का रेंट, अब यूज वो एक बिजनेस के लिए कर रहा है एक कमर्शियल के लिए कर रहा है, सो अब इसको हम क्या मानेंगे, ये फिक्स मिक्स सप्लाई है या कॉम्पोजिट सप्लाई है, सो अगेन ये एक कंबाइंड जो कंसिडरेशन हम इनसे ले रहे हैं ये आपकी कॉम्पोजिट सप्लाई मानी जाएगी यहाँ पर, तो जो टैक्स है वो लग जाएगा दोनों के ऊपर टैक्स लग जाएगा। सो बेटर प्लानिंग क्या हो सकती है कि दोनों घरों दोनों पोर्शन के लिए आप अलग अलग एग्रीमेंट कर लो, तो सो दैट जो रेंट रेजिडेंशियल के लिए वो यूज़ कर रहा है उस पर टैक्स नहीं लगता, सो दैट कैन बी सेव्ड। देन होटल में हम जाते हैं पैकेज टूर लेते हैं तो उसमें वो ब्रेकफास्ट और डिनर फ्री देते हैं हमें उसमें, सो अगेन ये नेचुरली बंडल्ड है तो कॉम्पोजिट सप्लाई है, तो कॉम्पोजिट सप्लाई वाला टैक्स ही लगेगा, अलग से कुछ और टैक्स नहीं लगेगा। देन स्कीम आती है मार्केट में कोलगेट का पेस्ट लीजिए टूथब्रश फ्री मिलेगा, अब ये नेचुरली बंडल नहीं है, तो इस केस में जो टैक्स लगेगा वो कोलगेट पेस्ट का अलग लगेगा टूथब्रश का अलग लगेगा जो भी उसका टैक्स रेट है। देन गुड्स सप्लाइड ऑन हायर परचेज बेसिस, इट इज़ ए गुड्स टैक्स एट द टाइम ऑफ साइनिंग ऑफ एग्रीमेंट ही लग जाएगा। सो विद दैट फ्रेंड्स वी हैव फिनिश विद सेक्शन 7 सेक्शन 8, सो इट इज़ ऑलरेडी 5:20, सो नाउ आई एम मूविंग फास्ट टू कॉम्पोजिशन स्कीम।
बिफोर दैट वी टेक सेक्शन 9, सेक्शन 10 कंपोजिशन है. तो सेक्शन 9 जो है वो चार्जिंग सेक्शन है बेसिकली जीएसटी में. तो इट सेज सब्जेक्ट प्रोविजंस ऑफ सबसेक्शन 2. तो पहले ही सबसेक्शन 2 की बात करने लग पड़ा, अभी मेन अपना कुछ बताया ही नहीं है. 2 में क्या लिखा हुआ है इन्होंने, 2 में लिखा है द सेंट्रल टैक्स ऑन सप्लाई ऑफ पेट्रोलियम क्रूड हाई स्पीड डीजल मोटर स्पिरिट नेचुरल गैस एंड एविएशन टर्बाइन फ्यूल शैल बी लेविड विद इफेक्ट फ्रॉम सच डेट एज मे बी नोटिफाइड बाय गवर्नमेंट ऑन द रिकमेंडेशन ऑफ जीएसटी काउंसिल. सो पेट्रोल डीजल पे ये कह रहे हैं टैक्स बाद में लगाएंगे, तो अभी नहीं लगा रहे हैं. तो ये सेक्शन 2 में लिखा है, तो आज तक नहीं लगा. हो सकता है अब क्रूड ऑयल जीरो पे आ गया, तो लेट्स से कि अब चांसेस हैं कि इसका इसको भी इसमें शामिल कर लिया जाए. तो नाउ कमिंग बैक टू सबसेक्शन 9(1), देयर शैल बी लेविड ए टैक्स कॉल्ड द सेंट्रल गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स ऑन ऑल इंट्रा स्टेट सप्लाईज ऑफ गुड्स और सर्विसेज और बोथ एक्सेप्ट ऑन सप्लाई ऑफ दिस. तो ऑन वैल्यू डिटरमिंड अंडर सेक्शन 15 एंड एट सच रेट्स नॉट एक्सीडिंग 20%. तो ये कह रहे हैं कि जीएसटी लगेगा इंट्रा स्टेट सप्लाई ऑफ गुड्स. इंट्रा स्टेट मतलब विद इन स्टेट. तो इसका मतलब इंटर स्टेट पे नहीं लगेगा, इंटर स्टेट पे भी लगेगा. उसके लिए आईजीएसटी एक्ट है सेपरेटली, तो वो वहाँ टैक्सेबल है. तो यहाँ इंट्रा स्टेट की बात हो रही है और टैक्स कौन सा लगेगा, सीजीएसटी. तो सीजीएसटी की बात कर रहे हैं यहाँ पर, और मैक्सिमम रेट है 20%. तो 20 सीजीएसटी का रेट है, 20 एसजीएसटी का हो गया, वो अलग से एक्ट है. तो 40% इज द मैक्सिमम सीलिंग ऑन द जीएसटी रेट. एंड सेक्शन 15 से वैल्यू उठाएंगे. तो सेक्शन 15 में वैल्यूएशन लिखी है कि ट्रांजेक्शन वैल्यू या अगर फ्री दे रहे हैं तो क्या वैल्यू लेनी है. तो बेसिकली ये चार्जिंग सेक्शन है जहाँ पर वो कह रहे हैं कि टैक्स लगेगा ऑन गुड्स और सर्विसेज और बोथ. लेकिन एक एक्सेप्शन यहाँ पर दे दी है जो स्टेट गवर्नमेंट का सब्जेक्ट था पहले, अल्कोहलिक लिकर फॉर ह्यूमन कंजम्पशन. सो ये आइटम जो है अभी भी जीएसटी प्रिव्यू में नहीं आ रही है, तो इस पे जीएसटी नहीं लगेगा और इस पे अभी भी स्टेट वैट्स ही अप्लीकेबल है. तो ये आइटम स्पेसिफिकली बाहर रखी गई है, ये स्पेशल आइटम है अल्कोहलिक लिकर फॉर ह्यूमन कंजम्पशन. तो जैसे वाइन को जैसे हम कवर, इसका नेम है वाइन. तो अल्कोहलिक लिकर के अलावा बाकी सारी आइटम के ऊपर सेक्शन 15 के मुताबिक जो रेट बने वैल्यू बनेंगी उस पर 20% मैक्सिमम टैक्स लगाएंगे. तो हम जानते हैं अलग अलग टैक्स रेट है, 0% से शुरू होकर 3% भी है, 0.25 भी है, 5% भी है. तो टोटल टैक्सेस ऐसे चल रहे हैं आपके. उसके बाद पेट्रोल डीजल पे टैक्स अभी नहीं लगा रहे हैं, ये उन्होंने अभी डेफर कर दिया है. ये सारी चीज़ें अभी मैटर करेंगी आगे जाकर, जैसे हम जब देखेंगे कि नेल रेटेड सप्लाई क्या है, वो टैक्सेबल सप्लाई क्या है, उसमें सारी चीज़ें रेलिवेंट हो जाएंगी कि नेल रेटेड क्या है, नॉन जीएसटी सप्लाई क्या है. ये उससे सारी चीज़ें जोड़ के आगे हम देखेंगे. इसमें चार डेफिनेशन हमने छोड़ी भी थी पीछे, वो भी हम कवर करेंगे अभी कवर थोड़ी देर में. इसके बाद सबसेक्शन 3 में रिवर्स चार्ज की बात की गई है. रिवर्स चार्ज का आपका अलग से टॉपिक है, सो आई एम नॉट टेकिंग सेक्शन 3 और सेक्शन 4. इसमें एक कंपलसरी रिवर्स चार्ज और एक वॉलंटरी जो पीछे आया था अनरजिस्टर्ड आइटम के ऊपर, एक कंपलसरी रिचार्ज है ट्रांसपोर्टर वाला, तो दोनों कवर्ड है यहाँ पर. और सेक्शन 5 में ये कह रहे हैं कि इंट्रा स्टेट सप्लाई शैल बी पेड बाय इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर. तो ये एक इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर की बात कर रहे हैं, जहाँ पर ये आपके स्विगी हैं, जोमेटो वगैरह आ गए हैं, तो वो लोग टैक्स पे करेंगे, उनको चार्जेबल बनाया गया इसमें आपके लिए. तो उसके बारे में डिटेल आई एम नॉट गोइंग इनटू द. हाँ जी सर, टाइम के अकॉर्डिंगली पहले क्वेश्चन आंसर ले लें, क्योंकि रजिस्ट्रेशन नहीं तो फिर वो जो रह गए टॉपिक वो हम सेपरेटली टेकअप कर सकते हैं. नहीं, कंपोजिशन हम कर लेते हैं. कंपोजिशन ठीक है सर, कंपोजिशन के बाद क्वेश्चन आंसर हम कर लेते हैं. ठीक है, हाँ. तो इसको मैं फास्ट करने जा रहा हूँ अब इसको. ये रियल एस्टेट का मैंने पहले आपको बता दिया था वर्बली, अब कंपोजिशन पे मैं आ गया सीधा. कंपोजिशन को अभी थोड़ा शॉर्ट में मैं करवा देता हूँ, जैसे पीयूष जी कह रहे हैं क्वेश्चन आंसर की बात. तो पहले मैं आपको एक ब्रॉड आइडिया देने जा रहा हूँ कि व्हाट इज कंपोजिशन स्कीम. सो ये स्कीम बेसिकली एक जो स्मॉल ट्रेडर्स हैं, स्मॉल बिजनेसमैन हैं, स्मॉल सर्विस प्रोवाइडर हैं, ये उनके लिए रखी गई स्कीम है ये बेसिकली. तो सेक्शन 10 इसका मेन सेक्शन है, प्लस इसके साथ रूल है, रूल का अलग चैप्टर है इसका. तो इसमें ये ओवरराइड कर रहा है सेक्शन 3 और सेक्शन जो 9 को ओवरराइड कर रहा है ये. तो 3 और 4 रिवर्स चार्ज को छोड़कर, तो रजिस्टर्ड पर्सन हुज एग्रीगेट टर्नओवर इन अ प्रीसीडिंग प्रीवियस ईयर. तो प्रीसीडिंग ईयर की बात कर रहा है ये. तो जैसे हम अभी बैठे हैं 2021 में,
2021 में अगर बंदा कॉम्पोजिशन में जा सकता है नहीं जा सकता, उसके लिए हमें टर्नओवर देखनी है लास्ट फाइनेंशियल ईयर की। सो लास्ट फाइनेंशियल ईयर इज बेसिकली 1920। सो 1920 की अगर आपकी टर्नओवर सेक्शन कह रहा है अभी 50 लाख रुपीज, तो ये बढ़ गई एक्चुअली, सेक्शन में अभी भी 50 लाख लिखा हुआ है। तो मे ऑप टू पे टैक्स इन ली ऑफ द टैक्स पेबल बाय हिम एन अमाउंट कैलकुलेटेड एट सच रेट्स। सो नॉर्मली अगर उसकी आइटम पे 18% टैक्स है तो उसको वो नहीं देना है, उसको जो नीचे लिखे टैक्स रेट्स हैं वो देने हैं। तो उसमें नीचे लिखे टैक्स और ये जो लिमिट है ये चेंज कर दी गई है, सेक्शन में अभी पुराना लिखा हुआ है, तो मैं चेंज के लिए ये आपको ये टेबल पढ़ाने लगा हूं। तो टेबल में ये चेंज टर्नओवर और जो उसका रेट्स ऑफ जीएसटी क्या है, ये सीजीएसटी के रेट्स हैं, सीजीएसटी प्लस सेम एसजीएसटी, सो टोटल उसका रेट ऐसे बनेगा। सो पहली कैटेगरी है मैन्युफैक्चरर्स, मैन्युफैक्चरर्स के लिए रेट है 0.5% ऑफ टर्नओवर ऑफ द इन द स्टेट। और उसके बाद आगे मैन्युफैक्चरर में कुछ कैटेगरीज एक्सक्लूडेड हैं जिसमें गवर्नमेंट ज्यादा टैक्स लेना चाहती है उन लोगों से, जैसे आइसक्रीम, पान मसाला और टोबैको, तो इनको इन्होंने कंपोजिशन स्कीम से बाहर रखा है। तो मैन्युफैक्चरर अदर देन दीज कैन गेट 0.5+0.5, 1% ऑफ टर्नओवर और कंपोजिशन स्कीम में वो आ सकते हैं। दूसरा आपका आ गया जी सप्लायर मेकिंग सप्लाईज रेफर टू इन क्लॉज बी ऑफ पैराग्राफ 6 ऑफ शेड्यूल 2 रेफर टू एज रेस्टोरेंट सर्विस। सो रेस्टोरेंट सर्विस की बात यहाँ पर की गई है, तो रेस्टोरेंट सर्विस के लिए स्पेशल, रेस्टोरेंट सर्विस जो है तो वो सर्विस है, कंपोजिशन स्कीम आप देखेंगे गुड्स के लिए, पर एक एक्सेप्शन है कि रेस्टोरेंट्स को हमने इन्होंने इसमें इंक्लूड कर लिया है। तो 2.5% ऑफ द टर्नओवर सिर्फ टैक्सेबल है, ऑब्वियसली वहां पर रूल्स में ये भी है कि इनपुट टैक्स क्रेडिट नहीं ले सकते, तो 2.5+2.5, 5% टैक्स लगेगा रेस्टोरेंट से। नेक्स्ट इज एनी अदर सप्लायर एलिजिबल फॉर कंपोजिशन लेवी अंडर सेक्शन 10। एनी अदर में क्या आ गए, जो ट्रेडर आ गए आपके रेस्टोरेंट के अलावा, जो ट्रेडर छोटे व्यापारी आ गए आपके, उनमें भी 0.5% ऑफ टर्नओवर फॉर सीजीएसटी एंड 0.5% फॉर एसजीएसटी, सो इफेक्टिव रेट विल बी 1%। इसके अलावा जो ये लिमिट है 50 लाख की, वो अब बढ़ के 1.5 करोड़ कर दी गई है ऑन द रिकमेंडेशन ऑफ काउंसिल। और इसमें भी आगे फर्दर है कि जो स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स हैं, तो स्पेशल कैटेगरी में हमारी नॉर्थ ईस्टर्न जो स्टेट्स में आती हैं, स्टेट्स असम को छोड़कर और उत्तराखंड जो है, उसमें इन्होंने जो लिमिट है इसकी 75 लाख है, बाकी स्टेट्स के लिए ये 1.5 करोड़ लिमिट है। और ये लिमिट देखने के लिए आपको टर्नओवर देखनी है पिछले साल की। इसके अलावा कुछ शर्तें हैं, अगर ये हम नहीं पूरी कर पाते तो कंपोजिशन स्कीम में हम नहीं जा सकते। तो ए पर्सन शैल बी एलिजिबल टू ऑप्ट फॉर सबसेक्शन 1 इफ ही इज नॉट एंगेज इन द सप्लाई ऑफ सर्विसेज अदर देन सप्लाई ऑफ सर्विसेज रेफर टू इन वो रेस्टोरेंट वाली छोड़। तो रेस्टोरेंट सर्विस के अलावा अगर हम सर्विस प्रोवाइडर हैं तो इस स्कीम में नहीं जा सकते। हालांकि हम जानते हैं कि सर्विस प्रोवाइडर के लिए एक और स्कीम आई है, वो जो नीचे मैं आपको दिखाता हूँ अभी थोड़ी इसके बात करके, तो उसमें वो कवर हो सकते हैं। अभी के लिए गुड्स के लिए बात करें तो वो ये स्कीम सिर्फ गुड्स के लिए है, रेस्टोरेंट प्लस गुड्स। देन ही इज नॉट एंगेज इन एनी मेकिंग एनी सप्लाई ऑफ गुड्स विच आर नॉट लेवेबल टू टैक्स अंडर दिस एक्ट। सो ही इज नॉट मेकिंग एनी सप्लाई ऑफ गुड्स विच आर नॉट लेवेबल टू टैक्स, जैसे कोई मिल्क सप्लाई करता है, ठीक है, तो बेसिकली वो आइटम जो यहाँ पर लेवेबल टू टैक्स नहीं है इस एक्ट में, तो वो अगर कवर होता है इसमें, वो जैसे वो आइटम को हमने इसमें बाहर निकाल दिया, उसको कंपोजिशन स्कीम नहीं बेनिफिट मिलेगा। देन ही इज एंगेज्ड इन मेकिंग इंटर स्टेट सप्लाई आउटवर्ड सप्लाई ऑफ गुड्स, इंटर स्टेट आउटवर्ड सप्लाई ऑफ गुड्स। तो यहाँ इंटर स्टेट आउटवर्ड सप्लाई की बात की गई है कि हम इंटर स्टेट माल नहीं बेच सकते, तो अगर खरीदने की बात है वो यहाँ मना नहीं की। इंटर स्टेट इनवर्ड सप्लाई इज एलिजिबल, अगर आप परचेज कर रहे हैं दिल्ली से माल तो पंजाब में उसको कंपोजिशन में सेल कर सकते हैं, दैट इज अलाउड, बट दिल्ली बेचने की इजाजत नहीं है तो कंपोजिशन में नहीं जा सकते। देन ही इज नॉट एंगेज इन मेकिंग एनी सप्लाई ऑफ गुड्स थ्रू एन इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर। सो जैसे जो लोग ने रजिस्टर करवा रखा है जोमेटो स्विगी में, छोटे ये जो बेकरी वगैरह वाले हैं, तो वो लोगों को कंपोजिशन स्कीम नहीं मिलेगी, दे हैव टू पे फुल रेट ऑफ टैक्स। देन ही इज नॉट मैन्युफैक्चरर ऑफ सच गुड्स एज मे बी नोटिफाइड, तो जैसे हमने कहा कि वो स्पेशल कुछ कैटेगरी ऑफ आइटम्स हैं जैसे टोबैको वगैरह, तो उनको भी ये अलाउड नहीं है। इसके अलावा इन्होंने एक और प्रोविजो डाली है कि क्योंकि रजिस्ट्रेशन में आगे जाके हम देखेंगे कि जो रजिस्ट्रेशन हमें ऑल ओवर इंडिया में अलग अलग स्टेट्स में अलग अलग लेनी है, उसमें लिमिट है, थ्रेशोल्ड लिमिट है, तो कई स्टेट्स में आपकी टर्नओवर थ्रेशोल्ड लिमिट से कम हो सकती है, कई में आपकी टर्नओवर ज्यादा हो सकती है, या कई स्टेट्स में आप कहते हो कि मैं कंपोजिशन ले लेता हूँ, कईयों में नहीं ले सकते।
बट सेक्शन डी बार्स अस, वो कहता है कि अगर वन रजिस्टर्ड पर्सन जिसका पैन नंबर सेम है और उसने एक जगह पर अपने आप को रजिस्टर करवा लिया नॉर्मल प्रोविजन में, तो वो कॉम्पोजिशन के प्रोविजन में नहीं आ सकता। उसके बाद है कि अगर मान लो आपकी टर्नओवर 1.5 करोड़ से एक्सीड कर जाती ड्यूरिंग द ईयर तो क्या होगा, तो उस केस में आपकी रजिस्ट्रेशन आपको नॉर्मल में आना पड़ेगा, आपको पोर्टल पे जाके इंटीमेट करना पड़ेगा और वहां पर आपको एज ए नॉर्मल रजिस्टर कराना पड़ेगा और उस डेट से आपकी जो वो डेट वहां पर डिसाइड होगी उसकी ऑनवर्ड जो भी सप्लाई करेंगे उसमें आपको नॉर्मल रेट ऑफ टैक्स पे करना पड़ेगा। देन A taxable person to whom provisions of subsection 1 apply shall not collect any tax from the recipient on supplies made by him. तो आप कस्टमर से टैक्स नहीं ले सकते, कस्टमर को बिल से बिल पे टैक्स नहीं चार्ज कर सकते। कस्टमर को आपने अगर टैक्स चार्ज करना है तो आपको नॉर्मल प्रोविजंस में आना पड़ेगा। जो भी टैक्स इस सेक्शन में बनता है 1% या जो भी 5% है, वो फ्रॉम योर ओन पॉकेट आपको उनको पे करना पड़ेगा, कस्टमर को आप नहीं चार्ज कर सकते। और जिसमें जो इनवॉइस का फॉर्मेट भी रहेगा उसमें आपका टैक्स नहीं आएगा उसमें, और उसमें बिल ऑफ सप्लाई का फॉर्मेट रहेगा, इसमें टैक्सेबल इनवॉइस नहीं रहेगा। और साथ ही इन्होंने कह दिया नॉर शैल ही बी एंटाइटल्ड टू एनी क्रेडिट ऑफ इनपुट टैक्स, तो इनपुट टैक्स का क्रेडिट भी नहीं मिलेगा आपको। तो कंपोजिशन में क्योंकि टैक्स रेट काफी कम है तो जीएसटी जो लगता है वैल्यूएशन पे लगता है, तो उन्होंने पहले ही आपको उसका बेनिफिट दे दिया टैक्स रेट में, वैल्यूएशन कम में टैक्स कर रहे हैं, तो इनपुट टैक्स क्रेडिट का आपको बेनिफिट नहीं मिलेगा, वो आपको फॉरगो करना पड़ेगा। इसके बाद इफ द ऑफिसर हैज रीजन टू बिलीव दैट टैक्सेबल पर्सन हैज पेड टैक्स अंडर सबसेक्शन 1 डिस्पाइट नॉट बीइंग एलिजिबल, मान लो आप कॉम्पोजिशन में फॉल नहीं कर रहे थे तो आपने टैक्स उसका कॉम्पोजिशन वाला जमा करवा दिया, तो एक सेक्शन 73 और 74 है जिसमें आगे चल के पेनल्टीज की प्रोविजन है या रिकॉम्पिटिशन ऑफ टैक्स की प्रोविजन है विद इंटरेस्ट, तो वो प्रॉपर ऑफिसर को यहाँ पावर भी दे दी गई है, ही कैन चार्ज दैट ऑल्सो। इसके साथ ही इन्होंने एक नोटिफिकेशन 2/2019 निकाली थी जो सर्विस प्रोवाइडर के लिए निकाली है, तो सर्विस प्रोवाइडर को भी ये कंपोजिशन स्कीम में लाने की कोशिश की गई। जैसे हम चार्टर्ड अकाउंटेंट्स भी हैं, हम सर्विस प्रोवाइडर हैं, तो रजिस्टर्ड पर्सन हुज टर्नओवर इज लेस देन 50 लाख इन ए ईयर अदर देन रेस्टोरेंट सर्विसेज, रेस्टोरेंट सर्विस को उधर ही रखा है, तो रेस्टोरेंट सर्विस के अलावा कोई आप बिजनेस करते हैं सर्विसेज देते हैं तो आपको यहाँ एलिजिबल है इस सेक्शन में आने के लिए। बाकी सारी रिस्ट्रिक्शन वही रहेंगी कि आप इंटरस्टेट नहीं कर सकते या इनपुट नहीं ले सकते या टैक्स कस्टमर से चार्ज नहीं कर सकते। सो इसके अलावा आप नॉट सेलिंग नॉन टैक्सेबल गुड्स, वही सारी प्रोविजंस आपको यहाँ भी लागू हैं, बिल ऑफ सप्लाई यहाँ भी आपको काटना है, लेकिन यहाँ पर जो टैक्स रेट है वो 3%+3% है, तो टैक्स रेट थोड़ा ज़्यादा है क्योंकि सर्विसेज पे वैसे हम रजिस्टर्ड पर्सन है, टैक्सेबल पर्सन है तो 18% है नॉर्मली, तो यहाँ पर कंसेशनल टैक्स है 6%, सो 3+3। इसके अलावा नॉट एलिजिबल फॉर इंटरस्टेट सप्लाई ऑफ सर्विसेज, नाइदर गुड्स नॉर सर्विसेज, सो गुड्स भी नहीं आप इंटरस्टेट सप्लाई कर सकते। तो ऑल सप्लाई ऑफ सर्विसेज शैल बी टैक्सेबल इंक्लूडिंग एग्जम्प्ट सप्लाई, मान लो आप कुछ एग्जम्प्ट सप्लाई भी दे रहे हैं इसमें तो वो भी टैक्स लग जाएगा उस पर आपको 6% पे स्कीम में अगर आते हैं आप। सो इसके साथ ये बेसिकली इसके सेक्शन इसका ख़त्म होता है। तो आई विल नाउ गो टू द रूल्स, I will stop sharing my screen and now I will go to the rules screen. Sir, shall we take question answer first? Rules में complete होगा sir, ये अभी जो composition का है ना, बस थोड़े rule हैं, 2 पेज के rule हैं सिर्फ। Share होगी sir screen? हाँ जी होगी sir। हाँ तो अच्छा सर, ये इसमें पहला ही रूल है, ये बेसिकली जो हमारे जीएसटी रूल्स हैं वो उसकी जब बुक खोलते हैं तो चैप्टर 1 जो है वो जनरल बात करता है, तो स्पेसिफिक बात शुरू होती है चैप्टर 2 से जो कंपोजिशन रूल्स जो हैं, ये 2 पेज के रूल हैं सिर्फ। तो इसमें वो सिचुएशन यहाँ फोरसी की गई जो सेक्शन में हम नहीं कर पाए थे। जैसे पहली सिचुएशन है कि जब हमने रजिस्ट्रेशन एज ए करवाई थी, माइग्रेशन करवाई थी, उस टाइम पर हमने नॉर्मल डीलर आप रजिस्टर हो गए थे, तो उसमें बाद में आपने फिर समझा कि नहीं कंपोजिशन में जाना चाहिए, तो उसके लिए आप उसमें पोर्टल में जाके फॉर्म भर सकते हैं और आप अपना डिक्लेरेशन दे सकते हैं कि मैं कंपोजिशन में जाना चाहूँगा। तो जब आप कंपोजिशन में जाते हैं तो उसमें रूल्स में आगे जाके बताया गया कि आपको जो आपके पास इनपुट क्रेडिट आपके पास बनता है आपके पास स्टॉक के ऊपर, वो आपको जमा कराना पड़ेगा, क्योंकि कंपोजिशन स्कीम में बेसिक चीज़ ये है कि आपके पास जो आइटम है वो टैक्स पेड आइटम है और आपने टैक्सेबल आइटम टैक्सेबल पर्सन से ये आइटम खरीदी हुई है, टैक्स पूरा पे किया है। पहले मान लो आप टैक्सेबल पर्सन थे, आप उस पर इनपुट ले सके थे, सारी आइटम का यूज़ भी कर लिया आपने,
अब आपको लगा कि मैं अब टैक्स मुझे अपनी पॉकेट से पे करना पड़ रहा है, गुड्स मेरे पास पड़े उसको कैसे बेचूं। हमारे पास एक क्लाइंट था, उसने बिजनेस करता था फर्नीचर का, 18% टैक्स था उस पर। तो नॉर्मली फर्नीचर वालों ने कंपोजिशन डीलर का काम लिया हुआ है, तो 18% टैक्स था। वो पहले वो बिल लेता गया इनपुट पे, यूज करता गया, टैक्स बचा लिया। अब स्टॉक खड़ा हो गया बुक्स में 1 करोड़ रुपए का। अब वो ही सेज की नाउ मुझे कंपोजिशन में ट्रांसफर कर दो, बट लॉ सेज नो, यू हैव टू पे फर्स्ट ऑफ ऑल टैक्स ऑन योर स्टॉक इन हैंड। जो 1 करोड़ का स्टॉक आपके पास किताबों में पड़ा है उसके ऊपर पहले 18% टैक्स दीजिए, देन यू आर वेलकम इन द कंपोजिशन स्कीम। सो ये बात आगे जाके रूल्स में लिखी गई है। सो थोड़ा मैं फास्ट चलूंगा, एक एक लाइन नहीं पढ़ूंगा मैं इसके लिए। अब इसके बाद ड्यूरिंग द ईयर, मान लो आप नॉर्मल आज की डेट में आप जैसे नॉर्मल रजिस्ट्रेशन है और आप चाह रहे थे कि मैं फाइनेंशियल ईयर 2020-21 में इसको पिछले साल में टैक्सेबल था, मैंने कंपोजिशन में जाना है 1 अप्रैल से, तो गवर्नमेंट ने जैसे आपके पता है उसकी डेट इंक्रीज करके 30 जून कर दी गई है। इसके अलावा भी आप ड्यूरिंग द ईयर भी आप ये स्कीम में जा सकते हैं, किसी भी डेट में जा सकते हैं, बट शर्त वही रहेगी कि जो आपके पास स्टॉक इन हैंड है उस पर आपको GST पे करना पड़ेगा। चाहे अगर आपके पास क्रेडिट लेजर में पड़ा तो क्रेडिट लेजर पे कर दीजिए, कैश लेजर में पड़ा कैश लेजर में पे कर दीजिए, अगर नहीं पड़ा तो आपको चालान जमा करा के पे करना पड़ेगा। अच्छा, इसके अलावा एक और बात जो रूल्स में भी बताई गई है, एक होता है कैजुअल टैक्सेबल पर्सन, जो जैसे लोग जाते हैं दिल्ली में प्रगति मैदान में अपनी लगाने के लिए, उसमें एग्जीबिशन के लिए जाते हैं, तो वहां जाके कैजुअल टैक्सेबल पर्सन का नंबर लेते हैं। तो कैजुअल टैक्सेबल पर्सन को ये ऑप्शन सेक्शन 10 में आने की नहीं है, तो उसके लिए यहाँ पर उन्होंने नेगेटिव लिस्ट में उसको डाला है, एक्सक्लूजन में डाला है। इसी तरह से नॉन रेजिडेंट टैक्सेबल पर्सन जो बाहर से आके इंडिया में जाके एग्जीबिशन लगाते हैं, दोज पर्सन कैन ऑल्सो नॉट ऑप्ट फॉर दिस स्कीम। इसके बाद इन्होंने एक और बात की है कि आपके पास जो स्टॉक होना चाहिए वो हैव नॉट बीन परचेज इन द कोर्स ऑफ इंटर स्टेट ट्रेड और कॉमर्स और इम्पोर्टेड फ्रॉम प्लेस आउटसाइड इंडिया और रिसीव्ड फ्रॉम हिज ब्रांच सिचुएटेड आउटसाइड इंडिया आउटसाइड द स्टेट सॉरी और फ्रॉम हिज एजेंट और प्रिंसिपल आउटसाइड द स्टेट। तो इंटर स्टेट परचेज अगर आपके पास पड़ी स्टॉक में तो आप इस स्कीम में नहीं जा सकते, ये भी बात इन्होंने यहाँ पर बोली। इसके अलावा आपके पास जो सामान पड़ा है वो आपने अनरजिस्टर्ड पर्सन से नहीं खरीदा, वो पहले भी मैंने आपको बताया कि इसमें जो टैक्स लगाया गया बहुत कम लगाया, अनरजिस्टर्ड पर्सन को आपने 0 टैक्स पे किया है, तो उस केस में यू कांट गो फॉर दिस स्कीम। और एक सेक्शन 9(4) जो आपने पढ़ना है रिवर्स चार्ज में, उसमें लिखा था कि अनरजिस्टर्ड पर्सन से आप माल खरीद सकते हैं, उसका रिवर्स चार्ज आपको पे करना है। तो अनरजिस्टर्ड पर्सन का कंपोजिट डीलर भी अगर खरीदता है तो उसको भी रिवर्स चार्ज पे करना है, उसका टैक्स वो खुद पे करेगा, रेसिपिएंट पे करेगा, कंपोजिट डीलर पे करेगा। देन अदर देन वो जो मैन्युफैक्चर आइटम है उसके अलावा मैन्युफैक्चर नहीं कर सकते। बिल ऑफ सप्लाई आपको इश्यू करना है, टैक्स कलेक्ट फ्रॉम कस्टमर नहीं कर सकते। हर आपने बिल के ऊपर आपने लिखना है कंपोजिट टैक्सेबल पर्सन आपको मेंशन करना है, ताकि जो रिसिपिएंट है उसको पता हो कि आप वो आपके बिल का इनपुट क्रेडिट नहीं ले सकता। हर साल आप स्कीम में आ सकते हो, बाहर जा सकते हो, ये हम बात कर चुके हैं पहले। इसके बाद प्रोसीजरल एस्पेक्ट है कि जब आप इन्फॉर्म करेंगे गवर्नमेंट को तो उसके बाद आपको इंटीमेशन कब देनी है, कितने दिन में देनी है, ये सब रूल्स में लिखा हुआ है। उसके बाद वो नोटिस ऑर्डर इशू करके आपको उसका एज ए रजिस्टर्ड पर्सन नॉर्मल पर्सन में ले आएंगे। इसमें एक चीज जो रह गई अभी हमने नहीं की है, बेसिकली जो रजिस्टर जो टैक्स कंपोजिट पर्सन है वो गुड्स में डील कर रहा है तो फिर उसकी 1.5 करोड़ लिमिट है, उसके साथ ही वो सर्विसेज भी सप्लाई कर सकता है, तो उसके लिए भी उन्होंने 10% तक उसको प्रोविजन डाली कि 10% ऑफ द जो उसका गुड्स का है वो 10% सर्विसेज में भी वो सप्लाई कर सकता है, उसमें वो चीज भी एक एड ऑन हुई है इसमें। तो नाउ वी स्टॉप हियर एंड गो फॉर क्वेश्चन आंसर्स।
सर आपके चैट बॉक्स में सारे ही क्वेश्चन आंसर पड़े हैं, यू कैन गो थ्रू द चैट बॉक्स राइट फ्रॉम द फर्स्ट, वेदर डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन बाय कंपनी इज सप्लाई. एक मिनट चैट बॉक्स खोलो. चैट बॉक्स में बेटा एक मिनट, शुरू में आ जाओ, लास्ट आ रहा है मेरे पास. शुरू में आ जाओ सर, शुरू में. इन द मीन टाइम मेरे पास हैंड रेस हैं, एके रणदेव जी, मैं उनको अनम्यूट कर रहा हूँ. आप रणदेव जी प्लीज टेक योर पॉइंट. रणदेव जी पहला सर मेरे पास आ रहा है इनपुट टैक्स क्रेडिट ऑन बिल्डिंग. नहीं सर, उससे पहले भी है, उससे पहले भी है. एक मिनट रणदेव जी आपका पॉइंट है. हाँ अब आ गया क्वेश्चन आंसर बिगिन. आप ये आ गया आपका सेल ऑफ सोलर प्रोजेक्ट बाय अप्रूव्ड वेंडर. नहीं सर, इससे भी ऊपर आइए. फेदर डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन बाय कंपनी इज ए सप्लाई. सो डिविडेंड जो कंपनी अपनी प्रॉफिट से देती है, तो उसमें अब आप चेक करिए सेक्शन 7 में ये कवर्ड है. सेक्शन 7 में वो कवर्ड है डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन बाय कंपनी, वेदर इट इज ए गुड्स और सर्विस. सो डिविडेंड क्या है इसमें, पहले तो ये देखिए गुड्स है, गुड्स तो नहीं हो सकते. तो गुड्स मनी, एक मनी की डेफिनेशन ही हमने देखी है, तो मनी की डेफिनेशन इसमें थोड़ा देख लेते हैं हम पहले. In my humble opinion, it is not a supply, sir. हाँ. So it is not a service also. It is not a supply in any case, whether goods or service. It is not supply. It is not a supply, but I wanted to give some logical answer कि supply क्यों नहीं है. So that way I am saying कि money की definition में उन्होंने कहा है कि जो instruments मनी या मनी फॉर्म में आते हैं तो वो इसमें नहीं कवर होते हैं. उसमें उन्होंने प्रॉमिसरी नोट, बिल ऑफ एक्सचेंज, लेटर ऑफ क्रेडिट, ड्राफ्ट, पे ऑर्डर, ट्रेवलर चेक, मनी ऑर्डर, पोस्टल, ये सारी चीज़ें जो आरबीआई ने रिकॉग्नाइज की हैं. इसमें मैं एक और चीज आज पढ़ रहा था इसके साथ ही, कि एक ना कुछ रूरल इंस्ट्रूमेंट इशू किए थे पीछे एक्टिव इसने आरबीआई ने, वो उसमें कवर नहीं, आरबीआई ने उसको नोटिफाई नहीं किया, उस पर टैक्स लग जाएगा अभी बैंकों को. बैंक ऑडिट हम करने जा रहे हैं, जो हेड ऑफिस के ऑडिटर्स हैं उनके लिए वो पॉइंट वैलिड रहेगा, तो उस पर टैक्स लग जाएगा. नेक्स्ट इसमें आ रहा आपका एक्सप्लेन शेड्यूल 3.3 सेल ऑफ लैंड. सो सेल ऑफ लैंड में बेसिकली प्योर लैंड सेल कर रहे हैं, तो ऑब्वियसली वो शेड्यूल 6 में आपने देख ही लिया उसको कि नहीं टैक्सेबल है. अगर लैंड बिल्डिंग के साथ फ्लैट बना के बेच रहे हैं, उस केस में कंपोजिट कंसिडरेशन आ गई उसमें, मतलब हम बिल्डिंग में फ्लैट की प्राइस ले रहे हैं उससे, तो वो अगर बिफोर जो कंप्लीशन सर्टिफिकेट कुछ अमाउंट लिए तो वो टैक्सेबल हमने कर लिया वहाँ पर. देन वेदर रिपेयर ऑफ कार इज सप्लाई ऑफ सर्विस और गुड्स. रिपेयर ऑफ कार इज सर ऑब्वियसली ये सप्लाई ऑफ सर्विस ही, तो गुड्स जो मैकेनिकल पार्ट्स जो चेंज होते हैं उसमें वो आपके गुड्स हैं. व्हेन व्हीकल इज रिपेयर अंडर वारंटी बाय द डीलर. सो वारंटी में जब डीलर रिपेयर करता है, टू होम द डीलर प्रोवाइडेड सप्लाई, वेदर टू कस्टमर और मैनुफेक्चरर ऑफ व्हीकल, वेदर बस बॉडी बिल्डिंग. चलो बॉडी वाला बारे बाद में देते हैं, पहले इसका बात कर लेते हैं. जो कार हमारी सर्विस होने गई, एक साल के अंदर हम जानते हैं कब, जब कार भी हम खरीदते हैं तो उसमें एक साल के अंदर उसकी वारंटी रहती है. एक्सटेंडेड वारंटी एग्रीमेंट्स भी आते हैं, 3 साल के लिए भी वारंटी में रहती है कार कई बार. तो उसमें जो वारंटी प्राइस है वो कस्टमर शुरू में पे कर देता है डीलर को, उसके बाद उसको फ्री सर्विस मिलती है पार्ट्स की भी और वारंटी की भी. अब ये जो वारंटी की जो इसकी रीइंबर्समेंट है वो वारंटी कंपनी देती है अभी डीलर को. सो डीलर कंपनी को उसका इनवॉइस रेज करता है और कंपनी फिर उसको रीइंबर्स करती है. सो इट इज़ ए सर्विस बाय डीलर टू द कंपनी प्रिंसिपल मैन्युफैक्चरर, जो वारंटी उसको रीइंबर्स करता है तो उस पर टैक्स लगेगा. तो डीलर जो कस्टमर को देता है उस पर उसको फर्दर अलग से टैक्स देने की जरूरत नहीं है, एक ही जगह काउंट होगा. और जो पार्ट्स हैं उस पर गुड्स वाला टैक्स लगेगा. देन ये फाइनली कह रहे हैं वेदर बस बॉडी बिल्डिंग इज ए सप्लाई ऑफ सर्विस और गुड्स. सो बस बॉडी बिल्डिंग में, बस में जो चेसिस पहले होती हैं आपकी, तो उसके बाद डाला या जो बिल्डिंग आप उसकी बॉडी बनाते हैं, तो ये क्वेश्चन इसमें थोड़ा देखना पड़ेगा कि ये बेसिकली है तो गुड्स ही दे रहा है वो. अगर इसमें दो चीज़ें हैं, इसमें जो जॉब वर्क का कंसेप्ट लगाना पड़ेगा, अगर जॉब वर्कर उसको
जॉब वर्क चार्जेस में लेके आ रहा है, तो बेसिकली सर्विस में ही कवर होना चाहिए मेरे हिसाब से। आप क्या कहते हैं पीयूष जी? हाँ जी, हाँ जी सर। जो बस बॉडी बिल्डिंग है उसमें जॉब वर्क पे काम करवाते हैं ना बॉडी बिल्डर से। हाँ जी, हाँ जी। मेरे हिसाब से देखिए ना, ये कॉम्पोजिट और मिक्सअप लाइफ वाले मैटर में जाना पड़ेगा इसमें हमको, हमारे को। हाँ बिल्कुल, तो बेसिकली बस बॉडी बिल्डिंग वाला आपको बॉडी प्लस सर्विस आया मेरे पास, वो बॉडी बनवाने के लिए आया। सर्विसेज एंसिलरी पार्ट होता है, मतलब उसको तो पूरी बॉडी चाहिए। पर इसमें हमने एक ये भी बात पढ़ी है ना कि अदर पर्सन गुड्स के ऊपर आपने एक्टिविटी की है, प्रोसीजर की है, जो हमने एक शेड्यूल। अदर पर्सन गुड्स, इसमें सारी गुड्स तो मेरी तरफ से लग रही है। नहीं नहीं हमने हमने उसको बस दी है ना, बेसिकली इंजन तो हमने दिया ना उसको, इंजन हमने दिया, मटेरियल उस पे लगाया। जहां तक मेरे दिमाग कहता है कि ये जॉबर्स में आएगा, 18% में जाएगा सर। मैं वही कह रहा हूँ ना, सर्विस में आएगा ये, बेसिकली सर्विस में आएगा। नेक्स्ट आगे आपका प्रिय अग्रवाल, वेदर जीएसटी प्लायबल ऑन सेल ऑफ व्हीकल रजिस्टर्ड इन फर्म्स नेम। व्हीकल हम उसको क्वेश्चन ऊपर नीचे हो गए, सेल ऑफ कार ऑफ जीएसटी इन द नेम ऑफ फर्म। सुषमा बिलासी जी, इससे पहले भी था नहीं तो प्रिया अग्रवाल का क्वेश्चन है whether PRC liable on sale of vehicle registered in firm name। एक मिनट सर, एक मिनट। यस, whether GST liable on sale of vehicle registered in firm's name। अब फर्म में मान के चल रहा हूँ ऑटोमोबाइल डीलर नहीं है यहाँ पर, नॉन ऑटोमोबाइल डीलर है। अब वो उसको सेल ऑफ व्हीकल कर रहे हैं, ऑब्वियसली तो इस पे टैक्स तो लगेगा। इसकी प्रोविजंस हैं कि आपका जो WDV और जो सेल प्राइस है, यूज्ड व्हीकल अगर आपका है तो उस पर डिफरेंस पे आपको टैक्स देना पड़ेगा इसमें। उसके बाद सेल ऑफ कंप्लीट सोलर प्रोजेक्ट बाय अप्रूव्ड वेंडर विच इंक्लूड सोलर पैनल्स, इन्वर्टर, कंपोजिट सप्लाई और मिक्स सप्लाई। इट्स ए कंपोजिट सप्लाई, इट्स ए नेचुरली बंडल्ड बेसिकली, सो इट्स ए कंपोजिट सप्लाई। देन सुषमा जी का मैसेज है ना इसके बाद, GST of car sale in the name of firm. GST of car sale in the name of firm. Already आ गया। Input credit on building being constructed for rental purposes. So rental, ये input credit का मेरा topic नहीं है, फिर भी चलो I will try to answer. Input credit on building, ये building वाला सर credit जो है ना, ये blocked credit में आ जाता है actually. Works contract में एक definition हमने नहीं पढ़ी है, उसको हमें पढ़ना चाहिए था। तो उसमें works contract की जो है वो service है, और उसका जो है वो ब्लॉक्ड क्रेडिट में आता है सर, इसको नहीं मिलेगा आपको क्रेडिट। इसके बाद सर आप इसको नोट करके रखिए, ये स्पेसिफिकली हम आईटीसी वाले सेशन में टेक अप दोबारा भी कर लेंगे। वैसे ये कुणाल जी ने भी आंसर किया है। आपके हिसाब से ये इन्वर्ट सप्लाई है रेंटल के लिए, आप उसमें कवर करना चाहते हैं, पर ब्लॉक क्रेडिट होने की वजह से मेरे हिसाब से नहीं मिलेगा। ब्लॉक क्रेडिट है ये, वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट सर्विस है ये। उसके बाद सर काइंडली कवर इन 10 मिनट्स, अच्छा ये चलो आपका ही हो गया। उसके बाद पीपीटी, कैन आईटीसी बी क्लेम्ड ऑन परचेज सप्लाइड एज ए सैंपल, ये फिर अगेन आईटीसी का ही आ गया क्वेश्चन। इससे पहले मनमोहनपुरी जी का क्वेश्चन है, सप्लाई मेड और एग्रीड टू बी मेड। एक मिनट, वो नीचे है ऊपर रह गया, ऊपर है सर, इससे ऊपर। पीयूष बांसल जी का, अलीपुरिया जी के बाद सुषमा बिलासी जी का है, फिर रविशंकर जी का है। बाद में लास्ट में उनसे हम उनको अनम्यूट करके उनसे बात कर लेते हैं। चलिए ठीक है सर। इसके बाद आगे है रविशंकर जी का, कैन आईटीसी भी क्लेम्ड ऑन परचेज सप्लाइड एज सैंपल्स, तो सैंपल पे आप कह रहे हैं कि इनपुट मिलेगा कि नहीं मिलेगा, अगेन ये आईटीसी का क्वेश्चन है। प्लीज शेयर द पीपीटी, चलो पीपीटी हो गया। उसके बाद when any my turnover increase from 1.5 crore I have to go to normal scheme, my question is can I take input of, yes definitely sir Johnny Garg ji, you can take the credit of input of stock held by, आपको उसको declaration देनी है आपको, तो जब आपके पास वो normal scheme में आप जाते हैं stock का आपको input मिल जाएगा, but ये है कि वो पहले आप turnover आपकी 1.5 से कम थी, yes definitely मिल जाएगा। उसके बाद टैक्स पेड होना चाहिए इन विद इन स्टेट वाला, और आपके पास उसके बिल्स होने चाहिए, डेफिनेटली यू कैन टेक। देन आई एम ए रेस्टोरेंट ओनर अंडर कॉम्पोजिशन स्कीम ऑफ 5%, माई सेल फॉर द मंथ इज 1 lakh, वेदर आई विल डिपॉजिट 5% टैक्स ऑन 1 lakh, और 1 lakh का ऐसे
करना है। 1 लाख पे सर 5% सीधा देना पड़ेगा। पीयूष जी आप क्या कहते हैं, 1 लाख पे सीधा 5% अप्लाई करेंगे हम? सर सीधा 5% देना पड़ेगा जी, क्योंकि हम टैक्स कलेक्ट नहीं कर सकते कस्टमर। हाँ बिल ऑफ सप्लाई पे तो आपने लिया ही नहीं हुआ, तो ग्रॉसिंग अप का तो क्वेश्चन ही नहीं। अब तो ये फिर अगर आप ग्रॉसिंग अप का करेंगे तो वो मानेंगे कि हमने टैक्स लिया है कस्टमर से, विच इज नॉट द केस, अलाउड ही नहीं आपको। तो सीधा आपको जो भी टैक्सेबल टर्नओवर आएगी उस पर फ्लैट 5% लगाना पड़ेगा आपको। देन हेमंत खन्ना जी का है, ए पर्सन डील्स इन सेल परचेज ऑफ ओल्ड ट्रक्स, ही नेवर ट्रांसफर ओनरशिप इन हिज नेम व्हाइल परचेजिंग, विल इट बी ट्रीटेड एज सेल परचेज ऑफ गुड्स एंड कैन ही ऑप्ट फॉर कंपोजिशन स्कीम एंड पे टैक्स एट द रेट ऑफ 1% ऑफ सेल वैल्यू। तो बेसिकली ये ट्रक्स की बात कर रहे हैं, तो ट्रक की अगर मैं बात करूँ तो एक ट्रक भी अगर डीलिंग करें तो 5-6 लाख से तो कम होगा नहीं ट्रक के, अगर बात करें तो रूटीन में ये ट्रक बेच रहे हैं तो हो सकता है चलो 1.5 करोड़ से कम हो तो डेफिनेटली, बट उस केस में बात ये है कि आपके पास टैक्स पेड स्टॉक होना चाहिए। तो जो आप जिससे आपने ट्रक खरीदे हैं, ओल्ड ट्रक खरीदा है, तो क्या वो टैक्स पेड खरीदा है? तो वहाँ पर मेरे ख्याल में ये प्रोविजन हिट हो जाएगी और वो टैक्स पेड स्टॉक में आप वो फेलियर हो जाएगा। तो आई थिंक इस पे जो टैक्स लगेगा वो कंपोजिशन वाला नहीं लग पाएगा। क्यों पीयूष जी? सर वो क्लियर है कि वो ट्रांसफर ओनरशिप अपने नाम पे करा नहीं रहा है, तो गुड्स का तो ये मैटर ही नहीं है। नहीं ओनरशिप चलो नहीं ओनरशिप नहीं भी करा रहा उसने, वैसे उसको बेनिफिशियली पे तो उसने अपनी पॉकेट से की है ना, बैंक से पेमेंट उसने खुद की है। सर गुड्स का मेरा केस ही नहीं है, मैं गुड्स बेच ही नहीं रहा, मैं तो सप्लाई ऑफ सर्विस में आ गया। नहीं गुड्स उसने खरीदे नहीं, इसमें वो कह रहे हैं उसने नाम पे ओनरशिप नहीं ट्रांसफर कर, आप देखिए ना गुड्स ये ट्रक की बात कर रहे हैं, ट्रक में आरसी ट्रांसफर खरीदा नहीं, मैंने ट्रक के पेमेंट एडवांस किए और दूसरे को सेल कर दिया, बीच में से मार्जिन रख दिया। नहीं दो सिचुएशन हो सकती अपना पीयूष जी यहाँ पर, एक है कि मैं कस्टमर को पेमेंट करके ट्रक अपने स्टॉक यार्ड में खड़ा कर देता हूँ, मैंने 5 लाख उसको पे किया, आरसी नहीं ट्रांसफर कराई अपने नाम पे, मैंने ट्रक अपने पास रख लिया, पेमेंट पूरी दे दी उसको, वो चला गया। 3 महीने बाद मेरे पास कस्टमर आया तो कस्टमर को मैंने ट्रक बेचा 5.5 लाख का और आरसी उससे सीधी ट्रांसफर करवा दी। यही हो रहा है सर, यही हो रहा है। मेरे पास आईटीसी पेड स्टॉक दिखाने के लिए मेरे पास डॉक्यूमेंट कौन सा कुछ भी नहीं। हाँ वही तो मैं कह रहा हूँ ना, ये आईटीसी वाले में कंपोजिशन में नहीं जाएगा सर, कंपोजिशन में तो क्लियरली नहीं जाएगा। अब सवाल यह था इस पे टैक्स कितना लगेगा, अब दूसरा क्वेश्चन ये मेरा आ गया इसमें कि टैक्स कितना लगेगा इस पे, क्या टैक्स फुल रेट पे लगेगा इस केस में, क्योंकि आपके पास आइटम जो है वो पहले आपने टैक्स पे ही नहीं किया इस पे, ना ही आपका ये बिजनेस एसेट है जिसपे हम बात कर रहे हैं कि हम डिफरेंस यूज्ड आइटम के ऊपर, यूज्ड आइटम तो सेलर के लिए थी ना, हमारे लिए तो न्यू आइटम है ना ये। हाँ मेरे लिए तो न्यू आइटम ही है। तो उस केस में मुझे फुल वैल्यू पे टैक्स देना पड़ेगा अगर मैं अपने नाम पे करवाता हूँ इस चीज को, ट्रांजैक्शन नाम पे इसलिए तो करवा नहीं रहे, वो सर्विस कैटेगरी में जाएगा सर। बट वो उसमें वो बेसिकली प्रैक्टिकली उसको थोड़ा मुश्किल आएगी आगे चलकर अगर वो खुद अपनी इन्वेस्टमेंट फुल दिखा रहा है इसमें, क्योंकि प्रैक्टिकली वो बिजनेस अपने नाम से कर रहा है, अपने करंट अकाउंट से 5 लाख ट्रांसफर किया, 3 महीने बाद उसको सेल कर रहा है, आरसी सिर्फ ट्रांसफर नहीं करे, प्रैक्टिकली उसके पास ट्रक की पोजेशन आ चुकी है। सर्विस तो है बट उसमें टैक्स फुल वैल्यू पे लग जाएगा इसमें, क्योंकि अनरजिस्टर्ड वैल्यू पे उसने अनरजिस्टर्ड आइटम उसने खरीदी है ना, अनरजिस्टर्ड में उसको इनपुट नहीं है उसके पास कोई भी, तो फुल पे लग जाएगा। चलो आगे बस लास्ट है या और भी है नीचे? ये आ गया नीरज कुमार अग्रवाल जी का, कैन कंपोजिट डीलर मेक इंटरस्टेट परचेज? यस ये हमने कहा इंटरस्टेट सेल की मनाही है, परचेज की मनाही नहीं है। एप्लीकेबिलिटी ऑफ जीएसटी ऑन सेल ऑफ कार कंपोजिट डीलर, कार कंपोजिट डीलर के ऊपर टैक्स कैसे लगेगा ये पूछना चाहते हैं, मतलब यही क्वेश्चन है जी? क्वेश्चन नहीं समझ आ रहा है जी, नीरज कुमार अग्रवाल जी का। एप्लीकेबिलिटी ऑफ जीएसटी ऑन सेल ऑफ कार कंपोजिट डीलर, कंपोजिट डीलर जी आपको अनम्यूट किया है, अपना क्वेश्चन क्लियर कीजिए प्लीज। हेलो हां जी सर, हेलो हां जी बताइए। हां जी सर, दिस इज अ क्वेश्चन रिलेटिंग टू सेल ऑफ कार बाय कंपोजिट डीलर। अच्छा कंपोजिट डीलर की अपनी को पर्सनल बिजनेस एसेट था उसने वो बेचा है जी, बिजनेस एसेट था। हाँ बिजनेस एसेट बेचा है उसने और उसका आप पूछ रहे हो टैक्स, whether he is liable to pay at rate of 5% 1% for the 5 तो नहीं लगेगा, वो रेस्टोरेंट सर्विस पे है 5 तो 1% ही लगेगा उस पे ऑब्वियसली, अगर कार बेच रहा है तो 5 तो नहीं लग सकता, 5 तो रेस्टोरेंट के लिए स्पेशल रेट है ना। रेस्टोरेंट में भी सर कार हो सकती है, रेस्टोरेंट में कार हो सकती है पर रेस्टोरेंट सर्विस नहीं है ना उसकी, रेस्टोरेंट सर्विस नहीं है, इज
He is selling goods. इस केस में goods बेच रहा है ना वो service है basically. Okay. Thank you. So, Thank you, sir. Next, okay. Next है जी no tax on dividend आ गया ठीक है. उसके बाद आ गया can we come under the composition scheme for 28% goods? Why not? आपके पास purchase होनी चाहिए 28% वाली purchase रखी है आपने बस तो कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं. Then योगिता गौर exports to related persons are liable to GST. Exports to related person export कर रहे हैं हम यहाँ पर. एक्सपोर्ट के लिए तो प्रोविजन अलग से हैं कि एक्सपोर्ट पे तो यहाँ तो आप टैक्स पे करके जीएसटी का बाद में इनपुट रिफंड ले सकते हैं उसका या फिर आप विदाउट उसके बॉन्ड भर के या उसमें जा सकते हैं. एलयूवी जो फॉर्मेट वो भी हमने शुरू में भरना था इस साल की जो एक्सपोर्ट के लिए तो इस पे तो एक्सपोर्ट में तो रिलेटेड पर्सन का कोई इशू नहीं है. कंसिडरेशन आपने ली होगी अगर नहीं ली तो वैल्यूएशन रूल्स में जाएंगे उस केस में सेक्शन 15 फॉलो करेंगे अगर हमने फ्री ऑफ कॉस्ट दिया रिलेटेड पर्सन को. वैसे भी रिलेटेड पर्सन को कोई भी सेल है सेक्शन 15 में जाने पड़ेगा क्योंकि वो स्पेशल केस आ गया. देन विकास गिया जी आई एम डीलिंग इन एक्सपोर्ट ऑफ सर्विसेज ओके एंड माई टर्न ओवर इज 50 lakhs. आई डोंट वॉन्ट टू टेक रिफंड इज इट नेसेसरी फॉर मी टू टेक द रजिस्ट्रेशन. पर इसमें आपके लिए तो बड़ा अच्छा फीचर है कि आप उसमें LUV में जाकर रजिस्ट्रेशन करवाइए तो उसमें आपको टैक्स कुछ नहीं देना है. एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस करिए जितनी मर्जी करिए कोई इशू नहीं है. 50 लाख की जगह जाए 150 लाख करिए. उसके बाद इफ़ ए पर्सन कम्स टू नो ड्यूरिंग द ईयर दैट ही विल क्रॉस 20 lakhs दैट इज थ्रेश होल्ड लिमिट एंड ही हैज़ टू बी रजिस्टर्ड देन GST हैज पे बिफोर GST पीरियड ट्रांजेक्शन ऑल्सो. अच्छा 20 lakh से ऊपर क्रॉस कर रहे हैं आप तो 20 lakh से पिछली ट्रांजेक्शन पे नहीं देना सर आपको जिस डेट से इसमें रजिस्ट्रेशन में कवर करना था मैंने ये चीज को तो बाई चांस अभी टाइम नहीं परमिट किया 6 बज गए. हाँ उसका तैयार है वैसे टॉपिक उसमें क्वेश्चंस में ये कवर करेंगे हम. फॉर द टाइम बीइंग मैं इनको बता दूं इसमें तो टैक्स नहीं लगेगा 20 lakhs पे. उसके बाद प्रिया अग्रवाल जी का वी कैन ऑप्ट फॉर रूल GST पेड ऑन प्रॉफिट अमाउंट. ये नहीं मुझे वो शायद उसका आंसर दे रहे हैं शायद मुझे लगता है प्रॉफिट वाला. एक और है सर कंटिन्यूइंग माय क्वेश्चन इज इट नेसेसरी टू टेक रजिस्ट्रेशन विकास गिया जी का क्वेश्चन है. हाँ रजिस्ट्रेशन सर करवानी पड़ेगी गिया जी डेफिनेटली. अगर आपने वो फाइल करना है एक्सपोर्ट का तो आपको रजिस्ट्रेशन वो ऑनलाइन पोर्टल पे ही होता है सिर्फ रजिस्टर्ड पर्सन ही फाइल कर सकता है. यस हाँ जी सर पीयूष जी कैन वी क्लेम ITC का क्वेश्चन है सर ये ITC वाले सेशन में लेंगे सर. हाँ वैसे क्वेश्चन क्या है कैन वी क्लेम ITC ऑन गिफ्ट आइटम गिफ्ट फॉर माय कस्टमर. ITC का ही क्वेश्चन है डिटेल टॉपिक डिस्कशन है इस पे. ठीक है और ये इसके बाद विकास गिया जी के लास्ट था ना सर ये. साहिल गोयल जी का क्वेश्चन In case one person is providing support services to film production house like labor, petrol, diesel, hotel, ये वो in one bill, yeah. In that case GST will levied on petrol labor portion and what will be charged at highest rate being composite? Yes, ये मुझे एक सर क्वेरी आई थी साहिल गोयल जी की. वो ये कह रहे हैं कि एक पर्सन है वो फिल्म प्रोडक्शन हाउस को ना एज ए कॉन्ट्रैक्टर सर्विस दे रहा है जिसमें वो लेबर भी प्रोवाइड कर रहा है पेट्रोल डीजल होटल कार का ही कुछ प्रोवाइड कर रहा है. तो वो बेसिकली उनका एक एग्रीमेंट होगा ऑब्वियसली कि वो उन्होंने उनके लिए वो सर कंपोजिट सर्विस सर ये आएगी तो बेसिकली कंबाइंड ये नेचुरली बंडल दे रहा है उनका एग्रीमेंट बेसिक एग्रीमेंट बेस बनेगा नेचुरली बंडल का. इस केस में उन्होंने एज ए उसको मेरे ख्याल में ये कन्वेंस का सारा ठेका लिया लगता है तो उस केस में फुल वैल्यू पे पेट्रोल पे भी टैक्स लग जाएगा. इसमें एक इसके साथ अटैच्ड एक क्वेश्चन आ रहा था कि जो बैंक ऑडिट हम करेंगे और हमने आगे जाके अपने बिल क्लेम करने हैं रीइंबर्समेंट वाले तो रीइंबर्समेंट बिल में भी पेट्रोल डीजल का हम क्लेम करते हैं तो पिछले साल भी ये क्वेश्चन काफी ट्वीट कर रहा था कि क्या उस पर टैक्स लगेगा. इन माय व्यू वो फुली टैक्सेबल है उस पर 18% आपको चार्ज करना है बैंक से एंड बैंक विल बी एंटाइटल्ड टू टेक इनपुट क्रेडिट. और क्वेश्चन सर बताइए. ठीक है सर एक क्वेरी रह गई थी मैं ऐड कर दूं उसमें अगर वो बस प्लीज. हां करिए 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 विशाल गर्ग जी विद अस अनाउंस द फैकल्टी ऑन जीएसटी. विशाल जी वी आर ऑनर्ड टू हैव यू प्लीज सर. थैंक यू पीयूष जी. सर इन केस ऑफ बस बॉडी बिल्डिंग देयर वाज अ सर्कुलर इशूड बाय द डिपार्टमेंट
long back in 2018 okay. regarding ki how the taxability of this bus bodybuilding. Hmm. If the bus bodybuilder is doing on his behalf, job worker, अगर वो job work कर रहा है मतलब सामने chassis वगैरह दूसरी party provide कर रही है तो 18% लगेगा. अगर मैं खुद बना रहा हूँ तो वो कहीं ना कहीं गुड्स की डेफिनेशन में फॉल कर देगा. मेरा नाम बस बॉडी बिल्डर है, पंजाब बस बॉडी बिल्डर, 28% फिर वो 28% प्लस जो भी उसमें आगे अगर सेस भी लगेगा, सेस भी है तो सेस भी लगेगा. तो इट मींस इफ द अदर पर्सन इज प्रोवाइडिंग मी द चेसिस एंड ऑल मटेरियल देन इट इज ओनली जॉब वर्क चार्जेस एंड 18% टैक्स. वही सर डिसाइडिंग प्रिंसिपल वही है ना कि हम प्रोसेस कर रहे हैं आइटम सेल. हां थंब रूल एक ही है जो तो आपने कुणाल जी बड़ी अच्छी तरह बताया भी है, एक ही थंब रूल है इसमें. हां सर एक और आ गया विशाल जी सर्कुलर नंबर क्या है? सर्कुलर नंबर माइट बी 52/2018 है सर. थैंक यू, आई विल चेक. थैंक यू. या 51 है या 52 है सर, एक बार आप देख लीजिएगा. ठीक है. हां जी, वो एक सर्कुलर ऐसा आया था, बड़ा डिटेल्ड सर्कुलर है उसमें तकरीबन इसके अलावा और भी 15-20 आइटम है जिसमें भी मार्केट में अनोमली चल रही है. जॉब वर्क का बेस प्रिंसिपल लागू होगा यहाँ पर. जॉब वर्कर अगर अपने प्रिंसिपल एज ए प्रिंसिपल मैन्युफैक्चरर कर रहा है तो उसको देना पड़ेगा, वो रेट लगेगा. अगर वो प्रोसेस कर रहा है तो 18% लगेगा. आपकी कई बार हैंड रेज हुआ था सर, यू हैव एनी क्वेरी सर? सर इसको ले लें अभी अभिषेक जी वाली को. How to calculate threshold sales limit for used car dealers, whether GST liability or on margin only? अब ये used car का वही concept आ गया कि अब situation ये है कि car dealer used car वाले क्या करते हैं कि वो मैं जो main car dealer है उसके यहाँ जो customer आता है उसकी कारें खरीद लेते हैं या सीधी भी खरीद लेते हैं और अपने पास वो parking में रखते हैं, जब customer आता है उसको सेल करते हैं. तो RC अपने नाम पर ट्रांसफर नहीं कराते, वो सीधी आरसी उसमें करा लेते हैं. अगर उसने बिजनेस को ऐसे शो किया कि वो एज ए कमीशन बेसिस पे कर रहा है तो उस केस में जो है वो नेट वैल्यू जो कमीशन अमाउंट है उसको ही उसमें लिया जाएगा जीएसटी में थ्रेशोल्ड लिमिट में एज ए सर्विस जब वो प्रोवाइड कर रहा है. लेकिन अगर वो अपने लेवल पर आइटम को खरीद के बेच रहा है तो उस केस में गुड्स वाला लगेगा. तो गुड्स वाले के लिए भी अगेन वो 40 लाख है, तो सर्विस के लिए 20 लाख है. तो मार्जिन वाला तब लागू होगा अगर आप उसको कमीशन बेसिस पे मैनेज कर पा रहे हैं. मेरे ख्याल में मैनेज करना थोड़ा मुश्किल है बिकॉज कार डीलर को हम डील करते हैं. तो अगर आप बाद में उसको दिखा सकते हैं या तो आप इमीडिएटली उसको सेल कर दो तो हम मान लेंगे कि आपने एज ए कमीशन पे काम किया. हेलो. हाँ जी. अगर आप इमीडिएटली उसको सेल दिखा देते हो, कमीशन अपने पास रख के बाकी बार बार से पेमेंट करवा देते हो या अपने पास लेके भी करवा देते हो, लेकिन पार्किंग करते हो, स्टॉक मेंटेन करते हो, तो 31 मार्च में स्टॉक नील होना चाहिए मेरे हिसाब से उस केस में, या एट एनी पॉइंट ऑफ टाइम स्टॉक नहीं होना चाहिए आपके पास उस केस में. तो उस केस में माना जाएगा कि आप खुद बेच रहे हो. थोड़ा डाइसी है इस केस में, तो प्लीज टेक केयर ऑफ द ट्रांजैक्शन. अलीपुरिया जी आपकी, डू यू हैव एनी क्वेरी? आपकी कोई क्वेरी है? आपने बार बार हैंड रेज किया था. मिनट में ले लेंगे सर. बिल्डिंग की थी पीयूष जी, एक क्वेरी इसके रिलेटेड मेरी भी है. जो इन्होंने कार के रिलेटेड कहा है ना, पुरानी कारों के रिलेटेड, इसमें अगर कोई और एड ऑन कर सके, मतलब कहते हैं आप जहाँ विशाल जी से, मतलब इसमें बड़ा डाइसी सा इशू हो जाएगा. जितने भी ओल्ड कार डीलर है ना, उनका तो 20 लाख एक दो कारों में ही हो जाएगा. कारों के केस में क्लियर है सर, ओल्ड व्हीकल की सेल परचेज से मार्जिन स्कीम एप्लीकेबल है. विशाल जी, डू यू वांट टू ऐड एनीथिंग? हाँ जी विशाल जी. हेलो. हाँ जी, हाँ जी. ओल्ड व्हीकल सेल परचेज पे मार्जिन स्कीम पर, ओल्ड व्हीकल सेल परचेज पे मार्जिन स्कीम एप्लीकेबल, कि वो मार्जिन पे टैक्स लगेगा. हाँ, डीलर मार्जिन पे ही टैक्स देता. हाँ जी, वही स्कीम एप्लीकेबल है, वही बता रहा हूँ. हाँ, मतलब सेल कंसीडरेशन तो नहीं आएगा ना उसमें? नहीं, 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 5 लाख की लेके 5 लाख 10,000 की बेची तो 10,000 पे देना ना हमें. बिल्कुल 10,000 पे टैक्स. हाँ, 10,000. हाँ, 5 लाख का तो कुछ नहीं, जो मार्जिन हम सिर्फ उसी को कंसिडर करते हैं. बिल्कुल. हाँ जी.
Thank you, Kunal ji. Over to Sonia ji. Very good evening to all. Sir, I feel highly privileged while taking the opportunity to propose a vote of thanks to our worthy speaker, C. Kunal Kapoor ji, a humble, kind-hearted, hard-working and intellectual person. So thank you so much for enriching our knowledge with your wonderful deliberation and example. And now a special thanks to all the participants for the overwhelming response. Sir, our endeavor of refresher course will not be successful without your support and participation. And I'm also very thankful to Vishal Garg ji, who is always available for imparting and pouring knowledge. Blessed to have you with us, sir. Thank you so much, all. And I would like to tell members ki kal hamare session mein Ashok Batra ji speaker honge, time and place of supply. कल का टॉपिक टाइम एंड प्लेस ऑफ सप्लाई शेड्यूल आपको ग्रुप में ऑलरेडी भेज दिया गया है. सारे स्पीकर्स के नेम, सेशन का नेम और डेट सब मेंशन करके शेड्यूल आपको भेज दिया गया है. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू वेरी मच. टुमारो वी विल बी अगेन हियर एट सेम टाइम 4 PM. थैंक यू.